Yes, on. Good afternoon, everybody. We are here today learning and knowing about yet another para sport, which is parachuting. And we are very honored to have our chairperson for Paralympic shooting from India, JP Nautiyal, sir. A very, very diligent, very hardworking, one-man army, I call him. He's also from the Defense Services. And I always say that, sir, you are almost like a one-man army, and feels very good to see such a dedicated person who takes it upon himself to do even the paperwork, running around. And that passion is what we need to see in our coaches, in our officials. He's one of the officials who even inspires us as governing board members to push the limits. Forever talking about welfare of the athletes. Subhash Rana is also here with us. He will also be taking a part of the class. And what I'm really proud of today is in middle of this session, we'll be joined by Rajiv Gandhi, Khel Ratna, shooter. I'm getting so used to saying shooter. So a very, very celebrated and very decorated shooter of our country. Gagan Narang will be joining us. I request Nautiyal sir to take over, and we can start with the class, and we formally do the inauguration. And sir, over to you. Thank you, Deepa Malik ma'am. As a president, you definitely inspire everybody, and you said that I inspire, but it's other way around. I definitely see you actually. You are making your presence everywhere, and inspiring actually lot of athletes, if I say, at least lakh. So thank you very much actually for giving me this opportunity. I'll really thank Sport Authority of India for this initiative actually during the COVID-19. And like I am attending these classes since April 30th, and I've learned a lot. I have actually first class was Dr. Jabbas, and second class was Satyanaranji. So even Amit Sarowar. So it was really fantastic to know actually very nitty gritties of these competitions. So thank you everybody for joining. Thank you for giving me the opportunity to speak today. So without wasting time, I'll just straightway go to the first slide. Sandy, you will help me please. It's not coming on the screen, I believe. It just takes a while, sir. Okay. It takes a while. Meanwhile, you can start it. Meanwhile, I can tell you actually what is shooting actually. We say it's a ultimate test of accuracy. We call accuracy with control. That is what shooting is all about. And as we know that whenever we are on the regular curriculum, and when we hear a word called test, so when test comes in our mind, so we get it involves everything. It involves actually, if I say your practice, your study, your hard work, your to be very precise actually what you all give. So this is what it says is the ultimate test of accuracy. So like what I mean here is test of accuracy and control is very simple. That our target, if lot many shooters are here, and if we talk about target, like I'll go very precise actually about the rifle. And our rifle target, the whole target is 80 by 80 mm, is a millimeter, yani 8 by 8 centimeter. And the 10, because now we am talking about actually the ultimate control and the accuracy. So our 10 is just 0.5 mm. So 0.5 is literally actually, if you just see this where the finger is going, that dot is just like a 10. So it means like we have Avni Lakhara here, Avni Lekhara is here. So Avni has just shot in her world championship at Sydney in October 2019, 600.
33.1. So I'm just telling you, please hear it patiently, that 6 in that 33.1 means every shot is 10.55. Ooh. So 10.55 means, and still her position was 9th. So it means your accuracy has to be that. And if you have that control, your accuracy would definitely support you. So this is what I wanted everybody to know, that shooting doesn't mean that you just shoot a target. Then definitely you are enjoying shooting, but you are not in competitive shooting. So for competitive shooting, you have to have that kind of accuracy. Like we have a second shooter from India, is Deepak Saini. Deepak shot 629.8, but he was just lagged behind actually. But if you see his overall shot accuracy, it comes 10.5 only. So 10.5 and 10.55, it makes a difference, and 10.6, you win a gold. So shooting is, sometimes we feel ki kyun reh gaya, kyun jo hai medal nahi aa paya. Actually, that breathing, that small focus, you can say, control, you can say, lot of things. Actually, we will talk later actually about our basic techniques. But a small thing, a very, even here is too much of the correction. So it is very, very actually that 0.05 can make 3 points actually vanish from you. 0.05 agar aapne per shot mein itna sa bhi aapke agar jo hai kami reh gayi, to yani ki aapke seedhe ke seedhe 3 point aap piche ho jate hain. Aur hum log medal jo hai wo 3 point se nahi hota hai, wo jo hai 0.1 se ya 0.01 se ya itne margin se hum log jo hai lose karte hain ya win karte hain. To isliye jo main aap logon se keh raha tha ki jo test hai of accuracy and control ka hai, which is one should remember. Isme jo hai, jaise I have written that we generally compete in rifle events, pistol events, and trap events. Rifle, as everybody knows, is a rifle. Okay, because it's having a rifling, that's why we called it rifle. Pistol, because it's having a pistol, yani pist means hand, so it's shot by hands, it's called pistol. And para trap actually where you trap a bird actually which is flying with a really high speed and you shoot it. That is a disc actually. So don't mistake it by bird actually, a real bird. We call it bird, but it's a disc actually. So that is what we will be talking about, rifle, pistol, and trap events. And we will have a different categories. We will keep on doing it. Next slide, Sandy. Now I'm talking about the international federations. Shooting doesn't have any international federation. It is directly actually governed by the International Paralympic Committee, that is IPC, and it is coordinated by, we call WSPS, which is World Shooting Para Sports Technical Committee. As at Indian or at India level, we are STC Shooting. That is called Sports Technical Committee Shooting. So it is at the similar way at the international, this is WSPS. As I said, shooting is governed by ISSF. All the rules and regulations, everything is, that is International Shooting Sports Federation. So whether you are a parachuter, whether you are a normal shooter, I call it a shooter actually. There is no, only the category due to the impairment. Now the WSPS comes into effect, where they have really very strong technical rules and regulations. They have classification rules and regulations, which has been categorized actually, which has been really a R&D, if I say that R&D was put into effect. And then only that sometime I feel that a normal shooter feels that, oh, this particular shooter is shooting from the chair. Oh, is easy for him, but it's not like that. WSPS
has Sandy, I think Deepa Malik wants to talk something. It is mute. So I was saying if we could mix a bit of Hindi, क्योंकि हमारी slides English में आ रही हैं. Okay. तो जो हमारी हिंदी audience है, वो जो ज़्यादा हमारे para athletes हिंदी में comfortable हैं, तो थोड़ा हिंदी English mix English करके बोलेंगे तो it'll be easier. Okay. जी sir. बिल्कुल. जी जी. Okay, I'll come up again. जैसा कि मैं कह रहा था कि हमारे जितने भी रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं शूटिंग के, और शूटिंग को चाहे जो है वो पैरा हो चाहे जो है वो नॉर्मल शूटिंग हो, हम जो है जो रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं वो ISSF के हैं. सिर्फ हमारी इम्पेयरमेंट की वजह से वर्ल्ड शूटिंग जो पैरा स्पोर्ट WSPS ने जो है हमारे लिए रूल्स एंड रेगुलेशंस बनाए हैं, टेक्निकल रूल्स बनाए हुए हैं, क्लासिफिकेशन रूल्स बनाए हुए हैं, और वो उसमें ध्यान रखा हुआ है कि अगर जो नॉर्मल जो शूटिंग करता है और पैरा शूटिंग करता है उसकी डिग्री ऑफ डिफिकल्टी सेम रहे. इसलिए जैसे कि मैंने देखा नहीं एक्चुअली कि हमारा एक शूटर है जो कि सबसे अच्छा अभी शूट कर रहा है पिस्टल में, मनीष नरवाल जो है. मनीष नरवाल जो है जो शूट करता है अभी उसका जो वर्ल्ड रिकॉर्ड थोड़ा बेटर किया है उसका 579 जूनियर्स में तो उसी का अभी है. तो 579-580 का जो शूट करता है हमारे जो नॉर्मल शूटर हैं वो भी इतना ही करते हैं अगर देखा जाए तो. यस, उनको जो है ज्यादा एक्सपोजर मिला तो उन्होंने कई कंपटीशन में 587 तक मार लिया, चाहे वो सौरभ चौधरी हैं या अभिषेक वर्मा हैं. और जो है मनीष ने जो है अगर हम उसके अपने जो है उसमें देखें प्रैक्टिसेस में तो उसने जो है 583-587 वो प्रैक्टिसेस में मारता है. तो यहाँ पे जो है जबकि उसका जो लेफ्ट हैंड से करता है वो राइट हैंड साइड जो है उसकी स्टेबिलिटी नहीं देता है. तो ये भी रूल्स एंड रेगुलेशंस कोई भी पढ़ना चाहता है मैंने पढ़ सकते हैं इसको. नेक्स्ट स्लाइड प्लीज सैंडी, नेक्स्ट स्लाइड प्लीज. ये मैंने पर्टिकुलर पॉइंट इसलिए लिखा है कि जो है जो IPC है इंटरनेशनल पैरालंपिक कमेटी और ISSF का जो है उन्होंने MOU साइन किया हुआ है. तो कोई भी इवन जो बड़े कॉम्पिटिशन होते हैं हमारे उसमें से ISSF के ही जजेस एंड जूरीज आती हैं. सिर्फ ये है कि हमारे अपने तैयार किए हुए हैं जज एंड जूरी, पर उनकी भी जो है जो पहली कंडीशन है वो ISSF जजेस एंड जूरी कोर्सेज उन्होंने किया हो, क्लासिफिकेशन कोर्स किया हो, तो तभी जो है आगे के कोर्सेज वो कर पाते हैं. क्योंकि सबसे पहले आप रूल्स एंड रेगुलेशंस में क्लियर होने चाहिए, उसके बाद आप जो है आगे कुछ भी जो है उसमें ऐड कर सकते हैं. तो जो मैं क्लासिफिकेशन यानी मेडिकल क्लासिफिकेशन की बात कर रहा हूँ या मैं इक्विपमेंट की बात करूँगा, क्योंकि डेफिनेटली जो पैरा शूटर होंगे उनके जो है टेक्निकल रूल्स जो है उनको और जो है ISSF को और आर्ग्यूमेंट किया है यानी और बढ़ाया है हमने और मजबूत किया है. तो इसलिए जो है एक MOU साइन हो रखा है जिसमें कि इंटरनेशनल लेवल पे, तो यही कोशिश हमारी यहाँ पे भी थी जो है कि NRAI और हमारा एक MOU साइन हो. और क्योंकि NRAI जो है 1951 से जो है कंटिन्यूस जो है शूटिंग कर रही है, और जो शूटिंग में जो हमारा स्तर है जो हमारा लेवल है वर्ल्ड में, दैट इज समथिंग रियली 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 गुड. अगर जो है आज बोला जाए कि हम टॉप में से टॉप 5 में से कंटिन्यूस रहते हैं तो वो बिल्कुल राइट है. कई जगह पे तो हम फर्स्ट और सेकंड पोजीशंस पे रहते हैं. तो इसलिए हमारा एक MOU का चल रहा है, विचार चल रहा है, पर लेकिन अनफॉर्चुनेट है कि NRAI की तरफ से अभी हमारे नेशनल्स भी मना कर दिए गए हैं. वो मैं नेक्स्ट स्लाइड्स में आप लोगों से फिर डिस्कस करूंगा. सिर्फ एक लाइन मैंने लास्ट में लिखा है कि तकरीबन 75 कंट्रीज में जो है शूटिंग पैरा शूटिंग जो है प्रैक्टिस की जाती है. और जो है 1976 जो है जो टोरंटो और जो पैरालंपिक्स गेम्स में पहली बार जो है शूटिंग जो है इंट्रोड्यूस की गई थी. नेक्स्ट स्लाइड प्लीज. जैसे सबसे पहले स्टार्टिंग में मैंने बोला था कि भाई हमारे पास जो है राइफल इवेंट्स है, पिस्टल इवेंट्स है, और हमारे पास जो है पैरा ट्रैप है. अभी जो है हमारे जो ये इवेंट्स हैं ये जो है इनका डिस्टेंस होता है 10 मीटर जिसमें कि एयर वेपन्स यूज होते हैं, 25 मीटर
जिसमें कि पिस्टल इवेंट्स होते हैं और इसमें 0.22 जो है एमुनिशन यूज होता है, मींस प्रॉपर एमुनिशन यूज होता है, और जो 50 मीटर है 50 मीटर में राइफल इवेंट्स होता है, और जो कि अगेन हम इसमें 0.22 इस्तेमाल करते हैं, 50 मीटर में एक पिस्टल इवेंट भी होता है जिसे हम फ्री पिस्टल कहते हैं। जैसे अभी सेकंड पॉइंट पे अगर आप जाएंगे कि हमारे जो है अभी पैरालंपिक्स में 13 इवेंट्स हैं जिसमें कि 3 मेन के हैं 3 वुमेन के हैं और जो 7 हैं वो जो है मिक्स्ड इवेंट्स हैं। तो जो है अभी जो है हमारे पास जो है जो नई कैटेगरीज हुई हैं पैरा ट्रैप और एक VI यानी विजुअली इम्पेयर्ड जो है शूटिंग भी स्टार्ट हो गई है, उस पर करीबन 8 साल से एक रिसर्च वर्क चल रहा था कि उसको कैसे किया जाएगा। मैंने विजुअली इम्पेयर्ड पे एक छोटा सा कैसे वो किया जाता है यानी शूटिंग कैसे की जाती है वो मैंने एक स्लाइड में बनाया है, लेटर ऑन उसके बारे में बताऊंगा। पैरा ट्रैप जो है वो करीबन 12 साल से उस पर रिसर्च चल रहा था और अभी जो है वो वर्ल्ड चैंपियनशिप जो है पैरा की होती है और आप लोगों से मैं शेयर करना चाहूँगा कि जो हमारा वर्ल्ड चैंपियनशिप में पैरा शूटिंग का पहला जो मेडल आया है दैट वाज सिल्वर मेडल और वो 2018 में हमारे पास लोनाटो वर्ल्ड चैंपियनशिप में आया, वो पैरा ट्रैप में ही था। हमारे 3 शूटर जो है बैलेंदू सिंह, राजवीर सिखो और हर्षित तिवारी, ये 3 लोगों ने जो है पार्टिसिपेट किया था एज ए टीम और हमारा पहला सिल्वर मेडल जो है वो 2018 में वर्ल्ड चैंपियनशिप में आया है। नेक्स्ट स्लाइड प्लीज। जैसे मैंने नेशनल लेवल पे लिखा है कि नेशनल लेवल पे जैसे मैं पहले बता चुका हूँ आप लोगों को तो वो सेल्फ एक्सप्लेनेटरी है कि कोई नेशनल फेडरेशन नहीं है, डायरेक्टली PCI जो है गवर्न, इट इज गवर्न बाय द PCI और हम लोग कोऑर्डिनेट करते हैं एज STC शूटिंग। जैसे हमने लिखा है कि 2000 अगर देखा जाए 2016 से ही STC ने एग्जिस्टेंस में आई है STC, और ये भी आप लोगों से शेयर करना चाहूँगा कि 2016 से पहले हमारे पास पैरा शूटर्स बहुत कम थे, आप उनको डबल डिजिट्स में गिन सकते थे और आज हमारे पास जो है कम से कम 430 शूटर्स हैं और एट नेशनल लेवल हम 5 अगर जो बहुत एग्जैक्टली देखें 257 शूटर्स ने पार्टिसिपेट किया था भोपाल में जो है 2019 में जो लास्ट नेशनल्स था। NRA के बारे में बता चुका हूँ, आई थिंक रिपीट करने की जरूरत नहीं है। नेक्स्ट स्लाइड प्लीज। अभी जो है क्योंकि NRA ने मना कर दिया है कि भाई वो पैरा शूटिंग के जो है इवेंट्स नहीं करवाएंगे, नेशनल हो या स्टेट लेवल हो या कोई किसी भी लेवल पे हो, तो क्योंकि अभी हमारा कई स्टेट्स में एग्जिस्टेंस बहुत कम है, एक शूटर है, कई जगह एक भी नहीं है, कई जगह काफ़ी हैं, तो इसलिए हमने अभी सोचा है कि स्टेट शूटिंग चैम्पियनशिप्स नहीं करवाएंगे, 4 जो है हम जोन करवाएंगे, ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ जोनल कॉम्पिटिशन करवाएंगे और इन जोनल में मैंने MQS रखा हुआ है कि मिनिमम क्वालिफाइंग स्कोर, जो भी उस मिनिमम क्वालिफाइंग स्कोर को क्रॉस करता है वो नेशनल में पार्टिसिपेट करेगा। और हमने ये चीज अभी बनाया है क्योंकि कोविड की वजह से हम बहुत एग्जैक्ट अभी जो है प्रोग्राम नहीं दे पा रहे, पर हमने जो है इसको ये रखा है कि अक्टूबर में रखा था हमने कि जोनल करवाएंगे और नवंबर दिसंबर में हमने रखा था कि हम जो है नेशनल्स करवाएंगे। और इसका जो है एक मैंने वेबसाइट भी जो रखा हुआ है तो सब लोग मुझे फोन करके पूछते हैं कि जी मैं शूटिंग शुरू करना चाहता हूँ कैसे करूँ। मैं सब लोगों से निवेदन करना चाहूँगा, रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि पहले आप जो है सर्च कर लीजिए चीज़ों को, क्योंकि आप जो है मुझसे स्पेसिफिक पूछेंगे तो मैं आपको जो है अच्छे ढंग से फिर बता पाऊंगा, नहीं तो फिर हम डिटेल बात करना चाहते हैं कि आप कहाँ पे हो, आपका आपने कभी शूटिंग किया है नहीं किया है। तो इसमें जो है मैंने देखा है कि जो हम एग्जैक्ट जो सॉल्यूशन है, क्योंकि अगर मेरे पास जो है तकरीबन 50 से 60 कॉल आती हैं दिन में तो मैं सबको उतना अटेंशन नहीं दे पाता हूं। और मैं ये चाहता हूं कि जब भी कोई पैरा शूटर या कोई भी पैरा शूटिंग करना चाहे और वो मुझे कॉल करता है तो मैं उसको बहुत अच्छे ढंग से बता सकूं बिना इरिटेट हुए भी, इरिटेशन हो जाती है कई बार, तो आई एम सॉरी फॉर दैट। पर जो है आप लोग प्लीज़ ये वेबसाइट लिखा हुआ है इस पे आप जाएं, इस पे हम पूरी की पूरी डिटेल्स डालते हैं,
आपको इस पे जो है मैच बुक पूरी मिलेगी, जो मैच बुक हम लोगों ने बनाई है, जोनल के लिए अलग बनाई है, नेशनल्स के लिए अलग बनाई है, तो आप प्लीज जाइए इसमें। इवन हमने जो है बीच बीच में जो है कुछ और इंस्ट्रक्शंस देते रहते हैं, वो इसमें रहता है। इवन जो है हम जो है कोई भी इंटरनेशनल्स जो भी खेल के आते हैं उनके रिजल्ट्स इसमें डालते हैं कि आप लोगों को पता चलेगा कि उन्होंने क्या क्या परफॉर्मेंसेस किए। इवन जो है जैसे अभी हम लोग पैरालंपिक्स के लिए जाने वाले थे, इवन पैरालंपिक्स के लिए प्रॉपर पॉलिसीज इसके अंदर जो है हम लोगों ने डाला हुआ है। इवन जो है मैंने देखा कि हर कोई मुझे कॉल करता है, सबसे पहले बोलता है इंटरनेशनल जाने का क्या तरीका है। मैं सब लोगों को विश्वास भी दिलाता हूँ और आश्वस्त भी करता हूँ कि प्लीज हम टारगेट पे शूटिंग नहीं कर रहे हैं। जो पहला मैंने लिया था कि अल्टीमेट टेस्ट ऑफ एक्यूरेसी एंड कंट्रोल, तो यानी कि जब आपका स्कोर अच्छा होगा तो उसके लिए हमने एक सिलेक्शन पॉलिसी बना रखी है, आप उसमें जाओगे, उसमें हमने लेवल वन, लेवल टू, लेवल थ्री डाला हुआ है, तो जिसमें आप जो भी कॉम्पिटिशन होगा जिसके लिए आप फिट होंगे, आपको खुद कॉल आएगा पीसीआई से, एसटीसी शूटिंग से, आपको जो है किसी और को पूछने की जरूरत नहीं है, आपको किसी को अप्रोच करने की जरूरत नहीं है। तो आप ये बहुत सिस्टमेटिक है, आप जो है उसमें मेहनत करते रहिए, और जितने भी शूटर इसमें इंटरनेशनल हैं जो नेशनल लेवल पे कर चुके हैं उनको मालूम है कि कोई शॉर्टकट नहीं है। जो भी अगर मेहनत करता है हम उसको जो है कुछ जो है जूनियर शूटर्स जो हैं, इवन सब जूनियर शूटर्स हैं, हम उनको जो है मार्क करते हैं, चिन्हित करते हैं कि भाई इनको इन पे हमने जोर देना है, तो उनसे मेरा उनको मेरा पर्सनल कॉल भी जाता है, उनसे मैं उनके मदर फादर से भी मैं बात करता हूँ, उनके पेरेंट्स से बात करता हूँ, उनके कोचेस से बात करता हूँ कि भाई एग्जैक्टली आपको क्या करना है। मुझे लगता है कि शायद सैंडी इसमें डॉक्टर पवन रोहिला भी मेरे ख्याल से ऐड हुए होंगे, वो हमारे मेडिकल क्लासीफायर हैं, अकेले मेडिकल क्लासीफायर हैं जो कि शूटिंग में आईपीसी द्वारा मान्यता प्राप्त हैं। तो मेरे ख्याल से अगर उनको भी फ्रेम में किसी टाइम ला पाओ आप तो प्लीज आई अप्रिशिएट दैट। तो जो डॉक्टर रोहिला हैं उनका अभी तक जो रिकॉर्ड है वो 100% है कि जो भी उन्होंने नेशनल लेवल पे किया है मेडिकल क्लासिफिकेशन वो एग्जैक्टली जो है इंटरनेशनल में वो हमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं आई है उसमें। यस हेयर हेयर ही इज डॉक्टर पवन रोहिला। तो वेलकम डॉक्टर पवन, हार्टिएस्ट वेलकम टू आवर सेशन, एंड कैन वी हियर सर, कैन वी अनम्यूट। हेलो हेलो मैम, हेलो गुड आफ्टरनून। सो इसके लिए स्पेसिफिक कोर्स किया सर ने, रोहिला सर हैव यू अंडरगॉन अ proper course for the classification? Yes, there is a course organized by World Parachuting that I have done. That level 1 course I have done, that is valid for only national level. Okay. So on national level, doing all classification, medical classification. दीपा मैम यहाँ मैं क्लियर करूंगा कि एक्चुअली बेसिकली क्या है कि लेवल 1 के लिए ही मैं ट्राई कर रहा हूँ सब लोगों को पहले कि पहले जो है नेशनल लेवल पे काम करें, और फिर उसके बाद जो है जो आईपीसी है वो जो है इंटरनेशनल के लिए जो क्लासिफायर्स होते हैं उनके लिए वो कोर्स करवाती है। तो अभी जो है मैं चाह रहा था कि भाई हमारे पास 2 या 3 लोग हों, और डॉक्टर पवन रोहिला की मदद से ही हमें उनका नाम भी दीपा है, डॉक्टर दीपा जो है वो आई डॉक्टर हैं, और जो डॉक्टर रोहिला हैं वो आरएमएल में हैं अभी अभी। आप उनके अटायर से भी देख सकते हैं कि वो कोविड जो है पेशेंट्स के साथ। ओह माय गॉड, सो आई थिंक अ सैल्यूट सर फॉर बीइंग द फ्रंट रनर्स एंड द वॉरियर्स इन कोविड-19 टाइम। आई एम ऑनर टू हैव यू विद अस टुडे एंड थैंक यू फॉर टेकिंग आउट टाइम। थैंक यू। तो जो डॉक्टर दीपा हैं उन्होंने डॉक्टर रोहिला ने उनको जो है कन्विंस किया है, क्योंकि अभी हमारे लिए जो विजुअली इम्पेयर्ड है ये बड़ा नया सा सब्जेक्ट है। तो और हमारे पास जो है एक जो हमारे पास अभी 2 या 3 शूटर ही जो है जिन्होंने अप्रोच किया, तो हमें एग्जैक्टली पता नहीं है कि जो है वो लोग क्वालिफाई होंगे या नहीं होंगे। तो डॉक्टर दीपा ने जो है सारे रूल्स एंड रेगुलेशंस हमारे पढ़ लिए हैं, तो जैसे ही हमारा ये लॉकडाउन और जो है थोड़ा सा चीज़ें नॉर्मलाइज होती हैं तो फिर हम शूटर्स को वहाँ पर भेजेंगे, और जो है वो उनको क्योंकि वो 2 या 3 दिन लेते हैं, 2 या 3 दिन लेंगे, और उसके बाद जो है पता चल पाएगा कि वो विजुअली जो है जो इम्पेयर्ड हमारा वीआई जो क्लास जो इवेंट है उसमें वो पार्टिसिपेट कर पाएंगे नहीं कर पाएंगे। और हमारे एक व्यूअर हैं महेंद्र पितले हैं, वो आपको स्पेशली सैल्यूट भेज रहे हैं।
डॉक्टर पवन एंड डॉक्टर दीपा के लिए जी। तो इसमें जो है, जो मैंने मेडिकल क्लासिफायर के पास भी लिया है और जो मैंने बाकी आप लोगों को बताया, एक सिर्फ हमारा जो ये जो लास्ट लाइन है, आर चैलेंज टू गेट नोटिफिकेशन अबाउट रेनाउंड शॉट। एक्चुअली रेनाउंड शॉट क्या होता है, एक कैटेगरी है जो भी शूटर नेशनल में पार्टिसिपेट करते हैं, और एक पर्टिकुलर जो है मिनिमम क्वालिफाइंग स्कोर जो है, जो कि क्योंकि हम एनआरआई के अंडर कर रहे थे, तो एनआरआई ने एक मिनिमम क्वालिफाइंग स्कोर जो है नियुक्त किया हुआ है। तो जो भी उस स्कोर को क्रॉस करता है उसको ये रेनाउंड शॉट कैटेगरी मिलती है। और गवर्नमेंट की तरफ से अभी तो जो है एनआरआई के पास ही पावर है ये, जो कि गवर्नमेंट ने उनको ऑथराइज किया हुआ है कि कोई भी जो है एक वेपन, मतलब उस साल में जिस पर्टिकुलर इवेंट में वो है, और 15,000 राउंड्स जो है आप जो है डायरेक्टली ड्यूटी फ्री इंपोर्ट कर सकते हो बाहर से। अनफॉर्चुनेटली जो शूटिंग है ये एक ऐसा इवेंट है, इसके जो पिलेट जिसे हम छर्रे बोलते हैं वो भी इंडिया में अच्छे नहीं बनते हैं। ऑल्दो कुछ कंपनियां ट्राई कर रही हैं, पर उनसे हमें कहीं ना कहीं जो है अपनी बैरल को नुकसान होते हुए दिखा है, तो लोग नहीं करते हैं उसमें। थोड़ा एक्यूरेसी का इशू आया है, जो कि मैं जब एक्यूरेसी की बात कर रहा था कि 10.55 मारना पड़ेगा आपको एटलीस्ट 633 मारने के लिए, तो उसमें हम लोग ये चांसेस नहीं ले सकते हैं। तो शूटिंग के कोई भी जो है इक्विपमेंट तो जो है फिर भी मिल जाते हैं, जो जैकेट्स वगैरह हैं उस पर सुभाष राणा जी जो है लेटर ऑन बताएंगे। तो ये जो रिनाउंड शॉट है इसी का हमारा थोड़ा सा एक इशू है, और जो कि हमने ऑलरेडी पेपर वर्क लिख लिया है, और आपके अटेंशन के लिए भी मैं बताना चाह रहा हूँ दीपा जी कि हम लोगों ने ऑलरेडी स्पोर्ट्स मिनिस्ट्री को लिख दिया है थ्रू जो है साई, जो है साई से मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि इसके लिए कोई ना कोई जो है तरीका निकाला जाए। जो हमारे, मैंने अपने सजेशन दे चुका हूँ मैं कि भाई सजेशन ये दिया है कि बहुत सिंपली कि जो है हमें जो है रिनाउंड शॉट का स्टेटस मिले, जिससे कि हमारे शूटर भी जो नेशनल तक पार्टिसिपेट करेंगे वो वेपन और एम्युनिशन जो है डायरेक्टली इम्पोर्ट कर सके। जी सर। ओके। अब जैसे मैं जो मेन जो है, जो इतने शूटर्स जुड़े हैं या जो बाकी लोग जुड़े हैं उनके लिए ये रेलिवेंट है कि हाउ टू स्टार्ट पैराशूटिंग इन इंडिया, कि लोग जो है शूटिंग, उनको लगता है कि शूटिंग और पैराशूटिंग अलग अलग है। जैसा मैं बार बार कहता आ रहा हूँ कि शूटर शूटिंग एक जैसी है, ISSF द्वारा जो है ये गवर्न की जाती है, ISSF रूल्स एंड रेगुलेशंस हमको फॉलो होते हैं, सिर्फ इक्विपमेंट्स और हमारे कुछ टेक्निकल रूल्स हैं एज पर हमारी इम्पेयरमेंट। जैसे अभी हम जब क्लासिफिकेशन में बात करेंगे तो और क्लैरिटी आएगी उसमें, जो हमारी 7 टाइप्स के क्लासिफिकेशन हैं, पर यहाँ पे जो है मैं सिंपल सा लिखना जो लिखा हुआ है उसी को पढ़ूंगा जो मेन है, क्योंकि हर जगह शूटिंग क्लब्स हैं। शूटिंग अभी इंडिया में इतना ज्यादा पॉपुलर है कि कई डिस्ट्रिक्ट तो ऐसे हैं या कई टाउन ऐसे हैं कि जैसे मैं द्वारका न्यू दिल्ली की बात करूंगा आपको, हमारे पास यहाँ 9 शूटिंग रेंजेस हैं, 9 क्लब हैं हमारे पास यहाँ द्वारका सब सिटी में। तो ऐसे ही जो है अगर मैं बागपत का लूँ तो बागपत में ऑलमोस्ट जो है, मैं गलत भी हो सकता हूँ, मुझे लगता है कि 8 से 10 जो है शूटिंग रेंजेस हैं। तो शूटिंग रेंजेस आपके पास हर जगह अवेलेबल हैं, और ये क्लब और शूटिंग रेंजेस के पास जो है आर्म्स एमिनेशन इक्विपमेंट सारा कुछ है। सिर्फ जब आप उनके पास जाते हैं कि मैं पैरा शूटर हूँ, तो उनको हो सकता है कि उनको लगे कि भाई पैरा शूटिंग के बारे में हमको ज़्यादा नहीं पता है। तो इस फोरम के माध्यम से मैं बताना चाह रहा हूँ कि जैसा शूटिंग आप कर सकते हो, जिस कंफर्टेबल पोजिशन में कर सकते हो आप करें, और अपनी शूटिंग जब जो है आगे वाला जो मैंने लिखा हुआ है, जो कि पूरा का पूरा जो है अगर आप पढ़ें कि पैरा शूटर जो है अपने सबसे पहले मेडिकल क्लासिफिकेशन से करें कि वो हमको जो है अप्रोच करें, ठीक है। मेरा जो है अगर आप वेबसाइट पे जाएंगे, मेरा नंबर जो है मुझसे हर टाइप के क्वेश्चन पूछ रहा होता है, हर एक जो है इम्पेयर्ड वाला, कि वो ये पूछ रहा होता है कि मैंने पावर लिफ्टिंग कैसे शुरू करनी है, वो कहता है मैं एथलेटिक्स कैसे शुरू करूँ, बैडमिंटन के लिए आते हैं मेरे पास, मैं उनको पेशेंटली जो है जो जो कंसर्न पर्सन होते हैं उनका बता देता हूँ। फिर वो कहते हैं अच्छा आप क्या करते हो, मैंने कहा मैं शूटिंग करवाता हूँ, तो कहता है शूटिंग के बारे में, चलो शूटिंग करना है हमने। तो जो है मैं उनको यही कहता हूँ कि आपकी ड्यू डिसेबिलिटी है, पहले एक बार मेडिकल क्लासिफिकेशन हो, क्योंकि जो इसमें अगर आप बहुत अच्छे ढंग से पढ़ेंगे तो इसमें मैंने लिखा हुआ है कि ए पैरा शूटर फर्स्ट शुड स्टार्ट विद अ मेडिकल क्लासिफिकेशन एज जस्ट इम्पेयरमेंट। वापस चला गया है सैंडी, इसमें जो है ये जो बोर्ड में लिखा हुआ है ये पढ़ना चाह रहा हूँ मैं कि पैरा
एज जस्ट इम्पेयरमेंट इज नॉट सफिशियंट. हर कोई ये सोचता है कि मेरे पास अगर डिसेबिलिटी सर्टिफिकेट है तो इसका मतलब मैं शूटिंग कर सकता हूँ या मैं बाकी स्पोर्ट्स कर सकता हूँ. मैंने लिखा है क्लासिफिकेशन इज ए स्पोर्ट्स स्पेसिफिक बिकॉज एन इम्पेयरमेंट अफेक्ट्स द एबिलिटी टू परफॉर्म इन डिफरेंट स्पोर्ट्स टू अ डिफरेंट एक्सटेंट. सो एज ए कॉन्सिक्वेंसिस एज एथलीट मे मीट द क्राइटेरिया इन वन स्पोर्ट बट मे नॉट मीट द क्राइटेरिया इन अदर स्पोर्ट्स. यानी कि एक स्पोर्ट्स में हमें जो हमारी डिसेबिलिटी है वो हमें एक उसमें तो ले आएगी. एक जो है स्पोर्ट के लिए हो सकता है वो डिसेबिलिटी ठीक है पर दूसरे स्पोर्ट्स के लिए वो नहीं आ सकती है. जैसे मैं आर्म फोर्सेस से हूँ और मेरी भी डिसेबिलिटी है पर मेरी डिसेबिलिटी जो है वो बहुत एग्जैक्टली जो है वो 30% है, 30-40 के बीच में आती है. तो 30% पे पर लेकिन मेरे हाथ जो है आर्म्स इतने स्ट्रांग हैं कि मैं शूटिंग नहीं कर सकता हूँ. मेरा कंटिन्यूस पेन रहता है. कई लोगों को मेरी जो है चाल डाल से या जिस हिसाब से मैं गाड़ी चलाता हूँ तो नहीं पता होगा. तो मैं यही बताना चाहता हूँ कि मैं जो है आई बीन मेडिकली बोर्डेड आउट फ्रॉम द आर्म फोर्सेस क्योंकि मेरा मैं एक डिसेबल हूँ. पर मेरी डिसेबिलिटी इस ढंग से है कि मैं शूटिंग जबकि मैं शूटर हूँ 31 ईयर से पर मैं शूटिंग यानी पैरा शूटिंग नहीं कर सकता हूँ. तो मैं अभी भी नॉर्मल में खेलता हूँ और शूटिंग करता हूँ. तो ये वाले प्लीज अपने ध्यान रखें कि कई लोग आते हैं कि मैं तो 40% मेरी डिसेबिलिटी है, मेरा 70% डिसेबिलिटी है और मैं क्यों नहीं आऊँगा, मैं क्यों नहीं इस कैटेगरी में शूट कर पा रहा हूँ या कर पा रही हूँ. तो प्लीज़ ये ध्यान रखें कि हर स्पोर्ट्स की अपनी क्लासिफिकेशंस है, अपना नॉर्म्स है, उसी के हिसाब से आप वो स्पोर्ट्स खेल सकते हैं. तो इसलिए शूटिंग में सबसे पहले अपनी मेडिकल क्लासिफिकेशन करवाएं जिससे कि आप अपना टाइम और आप अपना जो है मेहनत बर्बाद ना करें. दैट वॉज द एम ओनली कि आपको ये बताने के लिए. नेक्स्ट स्लाइड प्लीज. इसमें जो है मैंने जो चीज़ें बताई हैं वही चीज़ें इसमें पूरा का पूरा आ रहा है जो मैं पहले भी बताया हूँ. तो जो ये पढ़ लेंगे या YouTube पे भी रहेगा तो इसको पढ़ सकते हैं. there is nothing. हाँ, because we have paucity of time, sir. We yes, are next, at, next we're almost at 3:40. Yes, ma'am. Don't and worry. And to welcome Gagan Narayan sir also. Yes. ये थोड़ा सा शूटिंग क्लासिफिकेशन है. इसमें भी I'll go very fast. कि जनरली हमारे पास पिस्टल में सिर्फ एक ही कैटेगरी है, दैट इज कॉल्ड SH1 कैटेगरी. पर SH1 में भी हमारे पास क्या होता है, तीन पोर्शन है, ABC. क्योंकि किसी का हो सकता है कि भाई अपर लिम्ब है, किसी का जो है इवन लोअर लिम्ब है, किसी का जो है इवन स्पाइनल में प्रॉब्लम है. तो उसके हिसाब से पर पिस्टल में कैटेगरी सिर्फ एक ही है कि आप जो है इसमें सपोर्ट से नहीं कर सकते हो. सपोर्ट यानी कि आगे पिस्टल को रखने के लिए आपको सपोर्ट वगैरह नहीं मिलता है. तो अगर आप वो नहीं कर सकते हैं तो हम राइफल में आ सकते हैं. क्योंकि राइफल में हमारे पास दो कैटेगरी है, SH1 एंड SH2. SH1 में राइफल के सपोर्ट करने के लिए हमको नहीं दिया जाता है. आपको अपने हाथों से ही या आपको जो है अपने कंधे के हिसाब से ही आपको जो है अपनी और अगर जो है हमारा एक प्रॉन इवेंट आती है तो प्रॉन इवेंट में जो है हमारा जो है हाथ हम यूज कर सकते हैं टेबल के साथ, तो वो हम खेल सकते हैं. वो SH1 कैटेगरी है. SH2 कैटेगरी में हमें जो है राइफल पे रखने के लिए आगे भी एक स्टैंड मिलता है जो कि वो स्टैंड भी तीन टाइप का होता है. तो वो हम डिटेल्स में नहीं जाएंगे. तो SH2 में आपको स्टैंड मिलता है जिनके की अगर जो है हैंड्स जो है वो प्रॉपर जो है वो संभाल नहीं कर सकते, छोटे हैं या आगे तक नहीं कर सकते हैं, तो वो कर सकते हैं. नेक्स्ट स्लाइड प्लीज. जैसे इसमें मैंने ट्रैप के तीन हमारी क्लासेस हैं, एक सिटिंग है, एक स्टैंडिंग है और एक का जिसका कि अपर लिम्ब यानी जो शूटिंग हैंड है वो अगर नहीं है. तो ये तीन टाइप के जो है हमारे जो है ट्रैप में है. और उसके बाद जो है हमने जो लास्ट सेवंथ लिखा हुआ है वो VI का है कि जो विजुअली इम्पेयर्ड के लिए मैं बात कर रहा हूँ. नेक्स्ट स्लाइड. अब जैसे मैंने विजुअल इम्पेयर्ड में थोड़ा सा जो है बताने की कोशिश की है तो ये आप पढ़ सकते हैं कि इसमें जो है पहली लाइन न्यू डिसिप्लिन है. इसमें एयर राइफल यूज कर सकते हैं, एयर पिस्टल नहीं कर सकते हैं, यूज अभी एयर राइफल ही कर सकते हैं. इसमें जो है सिंपल सा जो है जैसे मैंने कानों में लगा रखा है, इसमें जो है आपको जो है ऑडियो बेस्ड चाहिए कि जैसे ही आप जो है टारगेट पे जैसे ही आएंगे तो टारगेट पे भी एक डिवाइस लगी होती है. ये डिवाइसेस अभी हमारे पास अवेलेबल नहीं है. तो पहला एम तो मेरा है कि क्लासिफिकेशन करवाना और दूसरा एम फिर ये है कि ये इक्विपमेंट खरीदना क्योंकि ये थोड़ा इक्विपमेंट कॉस्टली है. ये इक्विपमेंट ला करके और फिर जो है लोगों को इसमें ट्रेन करना. तो अगर आप देखें तो इसमें ऑडियो सिग्नल गाइड करता है एमिंग में कि जो है आपको जैसे अगर हम लोग अगर सब ज़्यादातर लोगों ने
यूज किया है कि गाड़ी में हमारे जो है सेंसर्स लगे होते हैं, तो गाड़ी हमारी थोड़ी पीछे आती है तो जब वो इम्पैक्ट के पास में आ रहा है तो ज्यादा ज्यादा तेज आवाज करने लग जाती है, तो कुछ ऐसा ही सिग्नल इसमें आता है। और इसमें जो है दो इवेंट हैं एक्चुअली विजुअली इम्पैयर्ड में, इसको आप स्टैंडिंग से भी कर सकते हैं और इसको प्रॉन पोजिशन में भी करते हैं, तो दोनों अलग अलग इवेंट है जो ये है। ओके नाउ नेक्स्ट, यहाँ पे जो है कई लोग कहते हैं कि भाई हम क्यों नहीं आते हैं, तो ये 15 मैंने एक्चुअली 18 है, तीन अभी और भी आएंगे जो है जो कि ट्रैप में है, तो ये जो है ये एलिजिबल नहीं है। जैसे मेरा है, जैसे केस है, पेन मेरा रहता है तो पेन इसमें नहीं आता है। डेफ एंड डम जैसे है जो है, हियरिंग इम्पेयरमेंट है, वो इसमें नहीं आता है। कईयों का मसल्स का प्रॉब्लम होता है, तो ये सब चीजें मैंने लिखा हुआ है। जैसे किसी का एक पैर छोटा है या शॉर्ट स्ट्रेचर्ड है, जिसे ड्वार्फ कहते हैं हम, तो वो नहीं आते हैं शूटिंग के लिए। अगर इसको आप ध्यान से सोच के करेंगे तो ये जो है, जैसे पेन है, पेन के लिए कोई हमारे पास मेजरमेंट नहीं है कि इसको पेन कितना होता है, तो वो नॉर्मल कैटेगरी में ही जाएगा। तो इवन जो है, जैसे कई लोग कहते हैं कि भाई हमारा हियरिंग इम्पेयरमेंट है और हम कैसे करेंगे, हमारे पास जो है नॉर्मल शूटर में एक शूटर है, वो उसका हियरिंग इम्पेयरमेंट ही है, उसका नाम धनुष है एंड ही हेल्स फ्रॉम तमिलनाडु, और 13 years का शूटर है उसने अभी जो है, ऑलमोस्ट ही वॉज, आई एम नॉट वेरी श्योर अबाउट दैट, बट ही वॉज नेशनल चैंपियन, ही वॉन अ गोल्ड, आई थिंक सुभाष विल करेक्ट मी फॉर दैट, ही वॉन अ मेडल एक्चुअली इन इन मीन्स अमंग एवरीबडी, इवन गगन इज गोइंग टू ज्वाइन अस, इवन द कैटेगरी वेयर गगन इज शूटिंग। सो इट मीन्स दैट्स वाई विद लॉट ऑफ रिसर्च एंड ऑल WSPS हैव रीज्ड टू दिस that these 15 in rifle and pistol cannot be, they are not eligible for the rifle and pistol. Next slide, Sandeep. And ye jo hai, jo teen jo hai, isme categories di hui hain, they are actually for non-eligible impairment for the shotgun. Kyunki ye, main agar samjhana chahunga to simple sa, agar inko hum padhte hain, to ye teenon categories actually hamare विजुअल अगर बोला जाए तो उसके लिए हैं कि हमारी स्लो हमारा मूवमेंट होता है हैंड्स का, लेग्स का, फीट का, या ट्रेमलिंग होती है हमारी, या जो है हमारा बैलेंस ऑफ जो है हो जाता है, तो ये तीनों कैटेगरीज उसके लिए नहीं आती है क्योंकि हम आर्म्स और एमिनिशन के साथ कर रहे हैं, तो वी कैन नॉट एक्चुअली अलाउ एनीबडी दैट ही गोज समवेयर एल्स एंड वी हैव अ प्रॉब्लम एक्चुअली, और we go into actually any accident. So safety point of view से ये categories जो है, तीनों categories जो है हटाई भी है। Sir, I think I've just got a message. Gagan would be joining us at this point. Okay. And Sandy, आप ध्यान रखें। आप next slide में जा सकते हैं Sandy, तो आप करते रहे। ये जो है मैंने लिखा हुआ है कि हमारे events क्या क्या होते हैं, तो इसमें ये सारे के सारे इवेंट्स आपको जो है वेबसाइट पे भी मिलेंगे, जब यूट्यूब पे भी मिलेंगे, तो आप सारी की सारी चीज़ें देखेंगे आप, ठीक है ना। और इसमें जो है जो जो मैंने फ़ोटो ली है, वो मैंने दीपक की फ़ोटो ली है जो हमारा पैराशूटर है, और ये जो पर्टिकुलर इवेंट वो खेल रहा है, ये जो है अगर आप देखें R3 लिखा हुआ है, ये 10 meter एयर राइफल प्रॉन है, और ये मिक्स्ड इवेंट है, यानी मैन और वुमेन दोनों खेलेंगे। अवनि का भी मैं बार बार नाम ले रहा था, पिछले स्लाइड में मैंने अवनी का फोटो इस्तेमाल किया था शूट करते हुए, तो अवनी ने जो 633.1 मैं जो कह रहा था जो रिकॉर्ड बनाया है, तो वो भी जो है R3 में खेलती है। वैसे उसका सबसे बेस्ट जो इवेंट है वो R2 है। गगन हैज जॉइंड अस, गगन नारंग सर इज हियर, या यू कैन वेलकम हिम प्लीज, या वी कैन वेलकम, कैन वी गेट गगन नारंग सर ऑन द मेन स्क्रीन प्लीज एंड अनम्यूट ऑल्सो व्हाइल आई वेलकम Gagan, can you say a hello? Sandy, let's have Hi Gagan. Everyone, how are you? Hello, yes, good sir. Afternoon, Gagan. Welcome to our webinar session on parachuting. And what do I say about Gagan? Gagan and I first met him in 2010, Commonwealth Village. And the very fondest memory that I have of him is he would be wearing his colorful shorts, a pair of tee, and he would come to the dining hall wearing a medal.
First day it was one, second day it was two, soon it was three, and all four. And he would very proudly wear it and walk around with the famous smile that he has. In 2003, Narang won the gold medal at the Afro-Asian Games in Hyderabad. He won the award in men's 10-meter air rifle competition. This golden spree continued with air rifle gold medal at 2006 World Cup. The 2006 Commonwealth was very special for Gagan with a staggering tally of 4 gold medals. He also won the top honors at the 2008 World Cup in China. Subsequently, he qualified for the 2008 ISSF World Cup final. The next edition of the Commonwealth Games, the 2010 New Delhi Games, where I met him, were again truly golden for Narang. Again, he won 4 gold medals. He also shot a perfect score of 600 in the 10-meter air rifle singles event and set a new record. At the London Olympics, Narang scripted his name in history as well as the hearts of all the Indians by winning the bronze medal in the 10-meter air rifle event with a score of 701.1. I heartily welcome, and that's a bearded lockdown look, Gagan. And we are also fellow Khel Ratna awardees, a friend and somebody I look up to and I respect. You say a hello, Gagan, to everybody. What an honor for us to have you amongst us. It is indeed a great message going out there. Sports Authority of India has given us this golden moment. And we have a little thing made for you. Yes, we are playing that, Gagan. Some memoirs that we have tried to gather for you. I think the audio needs to be unmuted. For the video that is playing. Yes, it was a small short glimpses, I think. And yes, we are waiting to hear from you a few words. Very good. So, sabse pehle to aap sabko namaskar. I think Deepa ji ne kaafi achhi tarah mujhe introduce kiya aap sab logon se, but आप सभी लोगों को काफी लोगों को आप सब में से मैं जानता हूँ, मैं मिला हुआ हूँ, काफी लोगों को नहीं मिला हूँ. सबसे पहले तो दीपा जी आपको मुबारक हो. आई थिंक यू आर स्पीयर हेडिंग द पैरालंपिक फेडरेशन ऑफ इंडिया एज द प्रेसिडेंट एंड माय कंग्रेचुलेशंस टू यू एंड योर एंटायर टीम. आई थिंक इससे अच्छा हमें लीडर पैरालंपिक स्पोर्ट के लिए नहीं मिल सकता था. That's an honor. Thank you. इसके बाद I would like to congratulate Nautiyal ji and Subhash ji for spearheading parachuting. And I hope Deepa ji जो है वो अपनी कृपा शूटिंग के ऊपर बनाए रखेंगी एंड हम लोग अपनी तरफ से शूटिंग फ्रेटर्निटी पैराशूटिंग फ्रेटर्निटी की तरफ से पूरी कोशिश करेंगे कि हम देश का नाम रोशन कर सके. सुभाष जी और नौटियाल जी आई थिंक स्पोर्ट में पिछले 25 सालों से भी ज्यादा का एक्सपीरियंस रखते हैं और आप सभी शूटर्स को मुझे आशा है कि अच्छा से गाइड कर रहे होंगे और सिखा रहे होंगे. एंड आई होप दैट टुडे सेशन मस्ट हैव बीन वेरी बेनिफिशियल टू ऑल ऑफ यू. तो मुझे वी आर स्टिल गोइंग ऑन. देयर सो मेनी टेक्निकल डिटेल्स एंड सो मेनी डिफरेंट एस्पेक्ट्स इन पैराशूटिंग दैट इट definitely goes a little beyond time, so we request you to stay with us and yes. We request Nautiyal sir to complete his presentation. Subhash Rana will also be sharing a few details, and we request you to stay with us. I'm sure there'll be young shooters wanting to talk to you, ask you questions, or you will have to give them a piece of advice as to how somebody can be a good shooter winning medals for the country. Who better than you, Gagan? And thank you for joining us. And over to you, Nautiyal, sir. Yeah. Thank you. Thank you, ma'am. Welcome, Gagan. Definitely, I can see actually the number increasing as you have joined. So thank you for that. Now, actually, I was telling you about the events. So we have, for Paralympics, we have just 13 events. That is, I've earlier also said.
कि भाई हमारे पास तीन जो है वो तीन वुमेन के और जो सेवन वो जो है मिक्स है. मिक्स का मतलब कि वो मेन भी खेल सकता है वुमेन भी खेल सकता है. अभी थोड़ा सा उसके रूल्स एंड रेगुलेशन थोड़ा सा डिफरेंट है, उसमें शॉट्स डिफरेंट खेलते हैं, तो वो जो है इवन जो है पैरा शूटिंग में भी ऐड हो गया है. तो अगर आप लोग देखिए कि हमारे पास जो है पहले R10 और R11 जो है कि SH1 और SH2 दोनों कैटेगरीज के लिए अलग होता है, और पिस्टल में वैसे ही जो है तो लास्ट में तो उससे फायदा हमारा यह है कि हमारी जो मेडल टैली है वो डेफिनेटली और अच्छी जा सकती है. और क्या होता है कि एक मैन और एक वुमन में जो है दो विच इज गुड. नेक्स्ट स्लाइड सैंडी. Sandy, can we move to the next? Yeah, thank you. Yeah, so it's showing actually the para trap as I had told you earlier ki bhai hum world championship wagera karwa rahe hain, world isme jo hai IPC karwa rahi hai, par kyunki abhi wo paralympic ka part nahi bana hai kyunki IPC ke kuch usme norms hain ki itni countries mein wo particular sports khela jana chahiye aur tabhi wo jo hai usko jo hai aage add karenge. इवन जो है फॉलिंग टारगेट्स जो है वो इवन वर्ल्ड चैंपियनशिप हो गया उस पर अभी भी वो वर्ल्ड चैंपियनशिप का पार्ट था इस बार सिडनी में, पर उसको पैरालंपिक्स के लिए अभी उस पर जो है रिसर्च चल रही है कि वेदर दैट विल बी पार्ट और नॉट, दैट इज अगेन अ क्वेश्चन. नेक्स्ट स्लाइड प्लीज. कॉम्पिटिशन जो है इसमें जो इंटरनेशनल्स ने किया हुआ है Level 3, Level 2, Level 1 competitions किए हुए हैं, और मैंने इसमें लिखा हुआ है बेसिकली जो है Level 3 इज अ पैरालंपिक गेम्स जो हैं और वर्ल्ड चैंपियनशिप्स हैं. Level 2 में जो है वर्ल्ड कप्स आते हैं जिनमें हमारे कोटा प्लेसेस वगैरह भी हैं. कुछ कोटा प्लेसेस को ग्रां प्री के साथ जोड़ा जाता है तो वो उनके लिए जो है Level 2 रखा हुआ है. और Level 1 जो है जो कि मेरा भी एक जो कि मैंने एक प्रपोजल सबमिट तो किया हुआ है PCI में, और जो आगे हम लोग दीपा जी उस पे बात शूटिंग चैंपियनशिप करवाएंगे तो उसमें हम लोग जो है उसको Level 1 कंपटीशन में कन्वर्ट कर सकते हैं, यानी कि हम उसमें कुछ इंटरनेशनल्स जो है शूटर्स को भी काफी पार्टिसिपेशन करवा सकते हैं, और हम जो है IPC से WSPS जो हमेशा और जो है दे हैव बीन वेरी कोऑपरेटिव, तो जो टाइलर एंडरसन जो है ये इज ऑलवेज वेरी कोऑपरेटिव. उन्होंने कहा है कि भी अगर आप Level 1 करवाना चाहते हैं तो मैं आपको यहाँ से अप्रूवल आपको दिलवा देंगे और आप जो है वो Level 1 कॉम्पिटिशन कर सकते हैं. तो जिसमें कि हमारे दो फायदा होंगे, एक तो ये होगा कि कुछ इंटरनेशनल शूटर्स यहाँ पे आएंगे तो हमारा जो है लेवल कॉम्पिटिशन का लेवल अप होगा, और दूसरा जो इंटरनेशनल क्लासीफायर उसमें आएंगे, इंटरनेशनल इक्विपमेंट कंट्रोल वाले आएंगे, वो हमको गाइड कर पाएंगे, एक वो हमारा कोर्स भी कर पाएंगे उसी दौरान, और साथ में वो जो है ओवरऑल जो है उस कॉम्पिटिशन्स को जज कर पाएंगे, जो कि फिर आगे हमारे लिए एक क्या होते हैं क्या होना चाहिए कि मापदंड होंगे हमारे लिए कि हम और अच्छे ढंग से अपने कॉम्पिटिशन्स ऑर्गेनाइज कर सकते हैं, क्योंकि ये हमारा पहला अगर देखा जाए तो पहला फर्स्ट पैरा नेशनल्स होगा हमारा. विल डेफिनेटली लुक फॉरवर्ड इनटू इट. इनफैक्ट वी आर रेयरिंग टू गो नॉटियाल जी, हम लोग बहुत काम करना चाहते हैं. हम तो वेट कर रहे हैं कि कब ये सिचुएशन इम्प्रूव हो. एंड you've already done wonderful homework. We will definitely take it up, and Sports Authority of India will be more than happy to assist us. We will definitely take a help the Gagan also. क्योंकि उनकी बात सुनते हैं National Federation NRAI. तो जिस हिसाब से अभी National Federation ने हमारा मतलब NRAI ने मना कर दिया है competition, which is disheartening actually. क्योंकि we'll do constructive talk today and we will discuss probably. Yes, so we'll go ahead with knowledge part today, sir. Because Gagan is also busy and we want to hear him also. Definitely. Yes. मैं इस point को इसलिए बोल रहा हूँ कि लोग disheartened नहीं हों, वो बातचीत चल रही है क्योंकि अभी state में लोग participate नहीं कर पा रहे हैं.
तो जो है जो हमारा जोनल है वो हमने कर रखा है, पर आप जो है डिसार्टन नहीं हो उस पे, जो है सब लोग इकट्ठे हुए हैं तो कुछ ना कुछ जो है राइटफुल होगा. Yeah, when everybody wants to see growth, sir, we are all wanting to see that. We will be always there with you. ये मैं already बता चुका हूँ कि जो जो हम लोगों ने हम लोग करते हैं national level पे journal competitions होंगे, national competitions होंगे और trials होंगे international competition के लिए, और उसके लिए हमारी selection policy already place है जो कि हम हर साल review करते रहते हैं on the international scores. क्योंकि अगर scores बढ़ रहे हैं और या by chance अभी तक तो ऐसा हुआ नहीं कि international scores down हुए हों, तो scores अगर बढ़ रहे हैं तो डेफिनेटली हमें भी अपने स्टैंडर्ड्स अप करने पड़ेंगे. तो आई एम वेरी स्ट्रिक्ट अबाउट इट, आई एम वेरी कैटेगोरिकल अबाउट इट कि हमें जो है अपना स्टैंडर्ड तो अप करना ही पड़ेगा अगर हमें इंटरनेशनली अच्छा करना है तो. और नेक्स्ट स्लाइड पे जा सकते हैं. और बेसिकली नहीं एक पीछे जाएंगे. हाँ. ये इसमें मैंने थोड़ा सा वो लिखा है कि 2017 से हम लोगों ने 2016 से हमने स्टार्ट किया था एसटीसी शूटिंग और 2017 से हमारे पास रिजल्ट आने शुरू हो गए थे. पहला जो मेडल था दैट वाज बाय पूजा अग्रवाल जो है सिल्वर मेडल वर्ल्ड कप में जो है, और वर्ल्ड कप लेवल पे जो है वर्ल्ड चैंपियनशिप लेवल पे और पैराशियन लेवल पे वी हैव ऑलरेडी वोन 32 मेडल्स टिल नाउ. वेरी नाइस. मतलब विद इन दीज अगर बोला जाए कि 2-3 years अगर बोले हम 3 years में, 3 years में वी हैव ऑलरेडी वोन 32 मेडल्स. वी हैव ऑलरेडी क्रिएटेड एक्चुअली 23 वर्ल्ड रिकॉर्ड्स. We have created 10 Asian records. और हमारा junior की team बहुत अच्छी हो रही है. तो junior में जो है हमारे पास अभी अगर आप जो है कोई खोलेगा जो है site तो अगर Asian records देखेगा या world records देखेगा और या अगर top 10 में देखेगा तो top 10 में जो है हमारे जो है तकरीबन 14 to 15 shooters already अभी जो है आ गए हैं. तो which is a very means it's a very positive sign. अभी जो है जो हम लोगों ने 2019 में लास्ट वर्ल्ड कप किया था दैट वाज ऑस्ट्रिया, उसमें 47 कंट्रीज में हमारा थर्ड पोजीशन थी जो हम लोगों ने जो मेडल्स जीते थे उसमें. तो जो है पहली बार जो है हम लोग 13 मेडल्स के साथ जो है वी वर ऑन द थर्ड पोजीशन. तो जिस हिसाब से नॉर्मल शूटिंग कर रही है उसी हिसाब से वी आर ऑल्सो फॉलोइंग द फुट स्टेप बाई डूइंग बेटर एंड बेटर. और सबसे ज़्यादा अच्छा है कि अभी हमारा एक ही कोटा इवेंट रह गया जिसमें सिर्फ 18 कोटा बचे हुए हैं. तो हम ऑलरेडी 6 कोटा प्लेसेस जो है जीत चुके हैं एंड आई एम वेरी श्योर 3 or 4 कोटास जो मुझे लग रहा है कि वो हमारे पास आ जाना चाहिए. क्योंकि जैसे एक शूटर है हमारे पास आई थिंक ही विल बी ऑनलाइन ऑल्सो कि श्री अर्षा देवा रेड्डी. श्री अर्षा देवा रेड्डी SH2 कैटेगरी में राइफल में करता है और जो है क्योंकि उसका लिम्स का हैंड्स का थोड़ा प्रॉब्लम है तो जब वो वर्ल्ड चैंपियनशिप में खेल रहा था तो 6 शॉट पे वो जब नीचे आ रहा था तो उससे टार उस पे जो है शॉट चल गया. तो सारे शूटर्स जानते हैं कि जब एक शॉट चल गया यानी आपका जीरो हो गया. बट इवन देन उसने अपना कंपोजर रखा एंड ही हैज स्कोर्ड 623.4. तो जो है वो अगर वो जो उसके स्कोर्स के हिसाब से जो उसका लोएस्ट उस दिन का शॉट था वो 10.2 था वो भी मैं करता तो एक कोटा उसका ऑलरेडी आ चुका होता या वो मेडल के जो है फ्रेम में होता. तो ये चीजें हो जाती हैं पर आई एम वेरी श्योर कि 4 कोटा प्लेसेस हमारे और आ जाएंगे. तो दिस विल बी द फर्स्ट टाइम कि वी विल गो विद द 10 मेडल्स. लास्ट जो है वो लास्ट स्लाइड कर सकते हैं सैंडी. ये सिर्फ मैंने एक जनरल जो फास्ट फैक्ट्स हैं कि भाई 75 कंट्रीज में खेला जाता है जो हमारे जो वो हैं 37 अभी तक जो है कंट्रीज हैं उन्होंने ही मेडल जीते हैं अभी तक पैरालंपिक्स में. सो वी वॉन्ट टू बी दैट 38th कंट्री. और यहाँ पे जो है जो स्वीडन है नेक्स्ट स्लाइड पे जा सकते हैं हम. हमारा जो है एक बहुत सेलिब्रेटेड एथलीट है दैट इज अगर 6 नंबर पे देखें कि जोनास जैकबसन उन्होंने जो है पैरालंपिक्स में जो है उन्होंने 27 मेडल्स जीते हुए विच इज 17 गोल्ड 2 सिल्वर एंड 8 ब्रॉन्ज. सो तो जैसे माइकल फिलिप्स की तरह जो है देर आर एक्चुअली एथलीट हु आर really good and they are doing it. So parachuting mein you can do wonders. Jaise 9th number pe aap dekhenge ki there was a 62 years gap between two shooters, one from if I say Turkey and another from the Australia. Jo Australia ke agar main baat karu jo jiska ki 74 years hai age, she has participated in 12 Paralympics, Deepa ma'am, and she has won 12 medals.
एंड स्टिल शी इज हेल एंड हार्टी. इस बार वो जो है क्वालिफाई नहीं हो पाई, कोटा प्लेस नहीं मिल पाया उनको. ऑस्ट्रेलिया की ही टीम को सिर्फ 2 कोटा मिले हैं, हम तो फिर भी 6 कोटा के लिए हैं. तो जो है वो 62 एज के बाद भी 12 इयर्स और 74 इयर्स, आई थिंक हम लोग भी इमोल्यूट कर रहे हैं. हमारे पास जैसे मैंने पहले स्टार्टिंग में बताया था कि जो हाईएस्ट, जो मतलब अगर बोला जाए कि एज में जो है हमारे पास जो है बैलेंदू सिंह है जो 61 इयर्स के हैं, और हमारे पास यंगेस्ट शूटर है सिमरन है. सिमरन जो है 11 इयर्स की है, और गगन मैं आपको बताऊंगा कि वो राइफल करती है और उसने अभी स्टार्ट किया है. तो अभी जो इस पास जिस हिसाब से वो अपना स्कोर कर रही है, तो आई एम वेरी श्योर दैट शी इज शी विल रियली गो ग्रेट गम्स एक्चुअली. गगन, यू आल्सो हैव अ एकेडमी फॉर शूटिंग एंड you also have para athletes training in your range, the shooting range, and in your academy. Are you also diversifying into teaching para athletes? Well, yes. Actually, for a long time, para as an event has been neglected in the country, and all focus and direction was towards the able-bodied athletes. And we also felt, in fact, when we had launched our first project Leap, we had taken Saurabh Punalkar as an exception as a para. And this year, unfortunately, hum log sab lockdown mein chale gaye, nahi to we are already training a couple of para athletes in the academy. And I think that the chances of winning medals for the country in para are very high. Not just in shooting, but across all sports in 2021. So, looking forward to great results from the shooters. I'd like to add actually here, Deepa ma'am, that Swaroop has already got quota actually for Paralympics. So, that is a great guns actually. Thanks Gagan for that. So, he has already won a quota place and he really holds a good chance actually. And secondly, actually, Rubina Francis, also one of the pistol shooter. She has broken her own records actually at world level 7 times. So, she is also doing very well. Unfortunately, she couldn't get the quota actually during this world championship. Hope for the best actually, the next quota event we have. So, but these are the 2 shooters actually which has been trained by the Gun for Glory. We have Abhinav Giri also sitting there. So, a couple of them. But the sport is looking good. And I think we should not just talk about my academy, but there are so many others. It's important, Gagan, when famous athletes, famous shooters, or we can say the celebrity sportspersons who are known are joining hands with para sports. It helps us create more awareness. So, it is an important input here that Gagan Arang has taken the onus to also teach and coach para shooters. So that kind of brings inclusivity and it's a good news for para sports. So thank you for that. Most ma'am, happy to join and be of support in any way possible. Thank you. Yes, sir. This was my last slide, actually. So I can hand over the mic to Subhash now. Okay. Unmute Subhash and get him on the main screen before we start his presentation. Welcome, Subhash. Hello, ma'am. How are you? Hi, Gagan. How are you doing? I'm good. I request you to first introduce yourself and your myself. Journey with parachuting, and then we'll ask Sandy to play your slide. Yeah, myself Subhash Rana, and I joined parachuting, I think, in 2017. JP Nautiyal sir aaye the, wo baat kar rahe the. I was busy with my own shooting and my own able body shooter. Fir hum log baithe, to be very honest, hamare jo pehle guru hain Nautiyal sir hi hain, humko shooting bhi inhone hi sikhayi thi. Hamare papa ne inko sikhayi, lekin humko sikhane wale yahi the. To hum log saath mein baithe the sab log, to तब इन्होंने बात की थी कि आई नो कि तुम्हारे पास टाइम नहीं है, बट इफ यू कैन गिव सम टाइम टू पैराशूटिंग उनको कोचिंग के लिए. आई वाज लाइक मतलब इससे अच्छी अपॉर्चुनिटी मुझे नहीं मिल सकती थी, टू बी वेरी ऑनेस्ट, बिकॉज पैराशूटिंग एंड नॉर्मल शूटिंग में ऐसा टेक्निकली कोई प्रॉब्लम नहीं है, टेक्निकली कोई डिफरेंस नहीं है, सारी चीजें सेम है. तो वहां से हमने स्टार्ट किया था. देन 2018 ऑनवर्ड्स आई स्टार्टेड गोइंग विद द टीम. पहले दूसरे कोचेज जाते थे,
इसके साथ फिर हमने इस तरीके से हमारा साथ हम जुड़े हैं और आई एम वेरी हैप्पी एंड वेरी ऑनर्ड टू बी कंट्रीब्यूटिंग फॉर द पैराशूटिंग. थैंक यू. Thank you. And again, once again, as one of the senior para athletes, a Paralympian, I feel honored that you have joined the world of para sports. Hame aur coaches chahiye, hame aur supporting staff chahiye, hame aur technical log chahiye jo zyada se zyada padhai kare aur parachuting ke bare mein jane. And we are eagerly looking forward to hearing you. So, Sandy, can we have sir's slide? Yes. या बेसिकली टुडे मैं आज केवल इक्विपमेंट्स के बारे में बात करूंगा क्योंकि कोचिंग ऐसा सब्जेक्ट है व्हिच इज वेरी फास्ट एंड आई थिंक वी डोंट हैव टू मच ऑफ टाइम. वी जस्ट वांट अ ब्रीफ इंट्रोडक्शन बिकॉज़ इंट्रोडक्शन या तो कौन कौन से इक्विपमेंट्स हमारे राइफल में जो यूज होते हैं जो बेसिक अभी नए शूटर जो ज्वाइन करेंगे हमारे को उनको बताने के लिए कि क्या क्या इक्विपमेंट्स हैं जो शूटिंग में लगते हैं. सो कैन वी हैव नेक्स्ट स्लाइड प्लीज. दिस इज फॉर राइफल. We need one rifle. As you can see, picture भी बनी है, numbers are there, so everybody can see that. We need jackets, trousers, then inners. Next slide we can have. Then we need shooting shoes, rear side, जो back जिसे हम back side बोलते हैं. Then we have front side on number 7. Color filters are used. वो काफी top level पे जाने के बाद होता है, but we can at least give them the exposure कि वो ये चीजें यूज होती हैं. देन वी नीड शूटिंग कैप. 10 meters में लाइटिंग ज्यादा होती है तो ऊपर से ग्लेयर ना आए हैं, या आउटडोर्स में लाइटिंग ज्यादा होती है तो शूटिंग कैप चाहिए हमें. वी नीड वन ग्लव, शूटिंग ग्लव ऑन एनी हैंड, नॉन शूटिंग हैंड. अगर राइट हैंडेड शूटर है देन लेफ्ट हैंड ग्लव चाहिए, लेफ्ट हैंडेड शूटर है देन वी नीड अ सपोर्टिंग ग्लव फॉर राइट हैंड. नेक्स्ट स्लाइड प्लीज. देन वी नीड स्टैंड फॉर राइफल शूटिंग. अभी पैरा के लिए तो हमारे कुछ स्टैंड ऐसे होते हैं जो व्हील चेयर में ही लग जाते हैं, सो दैट वी कैन मेक व्हील चेयर अकॉर्डिंगली. वी हैव टू कस्टमाइज द व्हील चेयर अकॉर्डिंग टू द शूटर्स नीड. दैट विल कम इन द लेटर. सर मैं यहाँ पे एक सवाल पूछूं कि क्या ये लोग आप जैसे हम एक हिंदुस्तानी जुगाड़ कहते हैं उस पे चल रहे हैं, या इसके लिए प्रॉपर इंटरनेशनली डिजाइन ये स्टैंड है फॉर व्हील चेयर यूजर्स इन इंडिया? क्या आप इस इक्विपमेंट को इंपोर्ट करते हैं या कोई स्पेशल व्हीलचेयर होती है? मैम स्पेशल व्हीलचेयर भी मंगाते हैं लोग, बट ऐसा कुछ नहीं है. वी कैन कस्टमाइज द व्हीलचेयर अकॉर्डिंग टू आवर नीड. जैसे हमारा दीपक है, दीपक सैनी जो है वो खुद ही अपनी व्हीलचेयर खुद ही डिजाइन करता रहता है, खुद ही बनवाता रहता है. चंडीगढ़ में है, अम्बाला में रहता है. वो दिल्ली आता है, कोई प्रॉब्लम हो जाती है तो दिल्ली में वो हाफ डे शूटिंग के बाद खुद चला जाता है कारीगर के पास, अपने आप ही सेट करते हैं. एंड दैट इज फंक्शनिंग वेरी, मतलब बहुत अच्छे से हम यूज करते हैं उसको. And it is allowed from IPC standards also. Yeah, we have certain specifications जिसके अंदर उसे इतना होता है. जी, we have certain specifications, तो उसके हिसाब से ही हम उसको modify करते हैं. जी, please go ahead. Thank you. Then shooting glasses we have which we use. Air plugs, basically 50 meters पे, 10 meters पे भी हम use करते हैं air plugs. Next slide please. Yeah, the rifle. Then we have a cleaning kit for rifle. क्योंकि अगर सफाई नहीं करेंगे तो then see 50 meters में इसकी ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है. After every 300-400 ammunition we have to clean our rifle thoroughly. और इसमें हमारा एक बहुत ही अच्छा shooter, top level shooter, जिसको कि हम सनकी बोलते हैं, वो है सिद्धार्थ, शायद हमारे साथ है. Every training and he is cleaning. And again next morning he is cleaning before the shooting. तो कभी कभी लगता है लेकिन, बट ही लव्स इट, उसको पसंद है. एंड क्लीनिंग इज वेरी इंपॉर्टेंट. देन वी हैव राइफल केस, व्हील चेयर यहाँ पे बनी हुई है, बट वी कैन गो विद द नॉर्मल व्हील चेयर ऑल्सो. जी जी, उसको हम मॉडिफाई कर सकते हैं. दो तीन चीजों का ध्यान रखना होगा अगर कोई नए लोग जुड़ रहे हैं व्हील चेयर के मामले में. जो बैक सपोर्ट है वो हमारे को यूज नहीं कर सकते, तो जब भी बैक सपोर्ट बनाए इट हैज टू बी डिटैचेबल वन, कि जब वो शूटिंग करें तो उसको हटा सके और नॉर्मल टाइम पे उसको लगा के यूज कर सके. देन वी हैव पीछे एक सेकंड, या द टूल किट. यहाँ पे टूल्स है विच इज वेरी इंपॉर्टेंट. कभी कभी कॉम्पिटिशन में ऐसा होता है कि सब कुछ तैयार है बट टूल्स नहीं है, देन वी हैव टू लुक फॉर द टूल्स एट द लास्ट मोमेंट. तो उससे क्या शूटर नर्वस हो जाता है कॉम्पिटिशन में. सो ऑल दीज थिंग्स वी रिक्वायर फॉर राइफल, बेसिक रिक्वायरमेंट. देन वी गो फॉर द पिस्टल वन.
Next, please. Yeah, pistol ke liye, this is a pistol. Then we need air pistol, same. Shooting shoes, rifle mein ankle support is allowed. But in pistol, ankle support is not allowed. So shoes jo hai, wo ankle se niche rahega. Isiliye iska shoes thoda isa different hoga. Three shooting glasses, same hai almost. We can use even blinders also. Zaruri nahi hai ki hame shooting glass hi lena hai. Agar koi naya naya bachcha start kare, they can use blinders also. Then shooting cap, we can use in pistol also. Next slide, please. And same, pistol case is there, pistol ka cleaning kit hai, wheelchair again same, we need to do our adjustments accordingly. We can use even chair also and stool also, pistol shooting mein jo back se karne wale log hai. But everything has to be specific. Rules ke under jitne bhi jo humara kitna height hona chahe, kitna width hona chahe, wo rules ke according hi hum usko rakhte. And we use earplugs and then tool kit same as rifle. तो बेसिकली यही रिक्वायरमेंट है हमारा इक्विपमेंट जो बेसिक शूटिंग के लिए है. बाकी आप जितना आगे बढ़ते जाएंगे देन वी कैन हैव मोर एड ऑन्स टू इट, बट दीज आर द बेसिक इक्विपमेंट दैट वी रिक्वायर फॉर एयर पिस्टल एंड एयर राइफल. थैंक यू, दैट वाज रियली रियली इंफॉर्मेटिव. एंड आई हैव मायसेल्फ कम टू यू नो इन नॉलेज ऑफ अ लॉट ऑफ थिंग्स एंड आई एम वेरी हैप्पी. लाइक दे से एवरीथिंग हैपेंस फॉर some purpose and some reason, and I can see the purpose of COVID-19 right now when we are making a positive use through the technology, the information technology, and we are learning. I don't think we would have ever got time to sit down and actually learn the basics in a way where we can reach out. Hum zyada se zyada logon ko reach out kar sake. And once again, I will welcome Gagan. Gagan, I will definitely like to know ek aisa moment. Pehle aap humko ek challenging moment ke bare mein bataye where you were very close to a medal and for some reason jo ek knowledge bhi impart kar jaye ki ek itni choti cheez bhi matter kar sakti hai shooting jaise ek event mein. So koi ek aisa incident aur fir ek aisa happy incident jisme we don't leave any negativity. Yes. So, Deepaji, I won medals in all categories that are up for grabs, and it's been 23 years that I have been shooting. और ऐसे कई moments जो हैं एक athlete की ज़िंदगी में आते हैं जो आपको सर पे भी बिठा देते हैं और ज़मीन से भी लगा देते हैं. And I think as examples is kathin paristhitiyon mein se jo hum guzar rahe hain uske liye kafi apt hai. To main ek example dena chahunga jo I think kafi logon ne suna bhi hoga ya padha bhi hoga, wo hai 2008 Olympic khelon ka. To 2006 mein maine 4 Commonwealth Games ke gold medal jeete the aur 2006 mein main pehla bhartiya tha jisne एयर राइफल मेन कैटेगरी में पहला गोल्ड मेडल जीता था और वर्ल्ड नंबर वन भी मैं पहला खिलाड़ी हूँ भारत में जो बना था एयर राइफल मेन कैटेगरी में. तो आई थिंक काफी अच्छा फॉर्म चल रहा था 2006 में और 2008 के जो बीजिंग के ओलंपिक्स थे उसके अंदर आई वॉज द फेवरेट एंड एवरीबॉडी वॉज एक्सपेक्टिंग अ मेडल एंड सब कुछ अच्छा चल रहा था. प्री ओलंपिक वर्ल्ड कप हमारा एक होता है जिसमें मैंने ब्रॉन्ज मेडल जीता था और फाइनल हॉल देखने का मौका मिला था. तो जब आप एक फाइनल हॉल में जाते हैं तो ओलंपिक से पहले अगर प्री ओलंपिक कॉम्पिटिशन होते हैं तो यू नो यू टेंड टू गेट टू सी द सिचुएशन एंड यू इमेजिन इट इन योर माइंड, विजुअलाइजेशन आप करते हैं और वो एटमोसफियर वो रेंज से आप जो है रूबरू होने की कोशिश करते हैं. तो वो सब हो रहा था, काफी अच्छा चल रहा था. बट 2008 में मेरे मित्र जो है अभिनव, उन्होंने मेडल जीता और मैं उस कंपटीशन में एक पॉइंट से रह गया. अभिनव शॉट 596, आई शॉट 595 एंड 595 पे 5 लोग थे. तो 8 लोग जो है फाइनल में जाते हैं. तो 598, 597, 596, 596,
595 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
स्कोर था मेरा 595 और उस टाइम पे काउंट बैक सिस्टम हुआ करता था, तो काउंट बैक सिस्टम में आपकी लास्ट सीरीज देखी जाती थी, तो मेरी लास्ट सीरीज जो थी वो 100 थी, बट मेरी सेकेंड लास्ट सीरीज जो थी वो 98 थी, तो बाकी लोगों की जो लास्ट सीरीज 99 थी वो लोग फाइनल में चले गए. ऑफ कोर्स उसके बाद रूल चेंज हो गए, बट ऑन अ काउंट बैक आई हैड लॉस्ट अ प्लेस इन द फाइनल. तो उस टाइम पे 40 ऑन दैट शॉट एंड 8.9 लगा था 42nd शॉट मेरा. और इससे पहले भी मैं बताऊं तो 2004 में जब मैं ओलंपिक्स खेला था तो उसमें भी 42nd शॉट 8.9 लगा था. तो दैट समहाउ मेंटली वाज इन माय माइंड एंड इट रिपीटेड इटसेल्फ इन बीजिंग. एंड उस 8.9 और 9.0 के बीच में एक मतलब अगर आप एक एक बाल भर का भी फर्क बाल भर का ही फर्क होता है तो इट इज इन डेसिमल्स एंड दैट काइंड ऑफ कॉस्टेड मी अ प्लेस इन द ओलंपिक्स एंड इन द फाइनल्स. एंड फाइनल्स में तो कुछ भी हो सकता है. सो दैट वाज हिस्ट्री. बट वो मोमेंट एक ऐसा मोमेंट था जो जिसने मुझे अंदर से काफी हिला दिया था, जैसे कि अभी कोरोना ने सबको हिलाया हुआ है. तो जब मैं घर वापस आया तो मेरी मॉम हॉस्पिटलाइज थी, उनको स्ट्रेस की वजह से हाई शुगर हो गया था, उनका शुगर 450 पहुंच चुका था. तो जब तक मैं घर नहीं आया तब तक मुझे किसी ने बताया नहीं कि भाई आपकी मम्मी बीमार है या कुछ हुआ है. तो डैडी ही फोन पे बात किया करते थे, मम्मा फोन पे नहीं आ रही थी, तो मुझे पता ही नहीं था क्या चल रहा था. तो घर आने के बाद मुझे पता चला कि ऐसे ऐसे हुआ था. और तो देन शी गॉट उनको डायबिटीज हो गया था उस स्ट्रेस से. तो एक एथलीट की जिंदगी जो है वो सिर्फ एथलीट तक ही सीमित नहीं रहती, उसके साथ सभी लोग जो जुड़े हुए होते हैं उन सबको इफेक्ट करती है. लेकिन आई थिंक मेरे दोस्त और मेरी जो सपोर्ट टीम थी, मेरे पेरेंट्स थे, उन सबका काफी योगदान रहा मुझे मोटिवेट करने में कि भाई नहीं, हार नहीं माननी है, अगला कंपटीशन आ रहा है तो आप अगले कंपटीशन के लिए प्रिपेयर करो. और 2008 में ही 2 महीने बाद जो था वो वर्ल्ड कप फाइनल था. तो वर्ल्ड कप फाइनल में जो है सारे टॉप प्लेयर्स आते हैं जिन्होंने वर्ल्ड कप में मेडल जीता होता है उस साल. तो हमारे 4 वर्ल्ड कप होते हैं एबल बॉडीड वर्ल्ड कप में, शूटिंग के वर्ल्ड कप में. एंड तो वर्ल्ड कप फाइनल की तैयारी चल रही थी 2008 में. हमारे जो कोच थे लास्लो सुजाक हुआ करते थे हंगरी के उस टाइम थे, तो वो नहीं थे मेरे साथ, तो मैं अकेला ही गया था. बैंकॉक में वर्ल्ड कप फाइनल था और उस वर्ल्ड कप में मैंने 600 आउट ऑफ 600 मारा था और वो वर्ल्ड रिकॉर्ड था, जिससे कि मैं पहला भारतीय बना जो जिसने 600 आउट ऑफ 600 एक वर्ल्ड कप लेवल के कॉम्पिटिशन में मारा. तो दैट वॉज अ वेरी यूनिक मोमेंट कि डिफरेंस ऑफ 2 months. And you bounced up. So वो कौन सी एक quality है गगन shooters के लिए जो that जो एक बार जितना fraction या वो जो 42nd पे जो एक focus, the continued focus, what is the trick? एक या दो tricks जो आपकी है अपना गुड मंत्र जो हमारे बच्चों के लिए आप देना चाहें. हाँ जी, तो उसके बाद से जो 42nd शॉट है मेरे लिए एक भूत की तरह हो गया था. जब भी 42nd शॉट पे मैं मैच के ऊपर आता था तो मेरे सोचने लगता था कि अच्छा तूने 8.9 मारा था, 8.9 नहीं मारना, 8.9 नहीं मारना. सो एनीवेज वो मैं कर पाया एंड 600 आउट ऑफ 600 मारा, कोई गुंजाइश नहीं छोड़ी क्योंकि मैंने अपने आप को कहा कि भाई अब तो काउंट बैक हो या ना हो, एक भी पॉइंट नहीं गंवाना, 600 में से 600 ही मारना ताकि तुम किसी फाइनल से बाहर ना रह जाओ फिर से काउंट बैक पे. तो मैं ये बताना इसलिए चाह रहा हूँ क्योंकि आई थिंक ये एग्जांपल काफी इस टाइम पे रेलेवेंट है कि कोई भी एथलीट होता है, खास करके शूटर होता है, तो वो कभी भी नेगेटिव नहीं होता. आई थिंक हमारे आसपास इतनी नेगेटिविटी है
कि हम लोग नेचुरली बहुत पॉजिटिव बन जाते हैं ऐसी सिचुएशंस में. सो हर एथलीट जो होता है वो कहीं ना कहीं अंदर से बहुत ही ज्यादा मोटिवेटेड और पॉजिटिव रहता है. एंड हाँ, हालात कभी ऐसे होते हैं जब हमें नेगेटिविटी का सामना करना पड़ता है, बट उस टाइम पे भी हमको यही सोचना चाहिए कि नेगेटिविटी जो है वो परमानेंट नहीं है. कोई भी चीज हमारी लाइफ में जो है वो परमानेंट हमेशा के लिए नहीं होती. तो उस टाइम पे आपको अपने कोचेस के साथ, नौटियाल जी हैं, सुभाष जी हैं, आपके कोई भी कोच होंगे वहां पे, उनसे बात करिए, उनसे सलाह मशवरा करिए. गाइडेंस बहुत जरूरी है, सही गाइडेंस लीजिए, क्योंकि गलत गाइडेंस आपको किसी और रास्ते पे लेके जा सकती है. तो सही गाइडेंस होना बहुत जरूरी है. हम जब शूटिंग मतलब इनिशियली शूटिंग स्टार्ट करी थी, तो हमारा चैलेंज उस टाइम पे था कि इन्फॉर्मेशन ही नहीं था. हम लोगों को देख देख के सीखते थे कि भाई अच्छा ये बता दो या ये कर दो. आज की डेट में इन्फॉर्मेशन इतना है कि सही इन्फॉर्मेशन क्या है उसकी दिक्कत है. सो काफी शूटिंग स्पॉट ओवर द लास्ट कपल ऑफ ईयर्स हैव चेंज्ड. बट एट द एंड ऑफ द डे आई थिंक उसमें हमें पॉजिटिविटी एंड डिटर्मिनेशन का, दोनों का बहुत ही अच्छा कोऑर्डिनेशन चाहिए, जिससे आप आगे बढ़ सकते हो. एंड कभी भी अपनी प्रॉब्लम्स डिस्कस करना, शेयर करना बंद मत करो, क्योंकि शेयर करोगे, डिस्कस करोगे, तो ही अगला बंदा आपको कोई सोल्यूशन दे पाएगा. सो दैट्स अ वेरी ग्रेट एडवाइस. कि हम लोग कभी ईगोज में आ जाते हैं या हम लोग नहीं अपनी वीकनेस को शेयर करते हैं. सो इट्स वेरी इंपॉर्टेंट. जैसे कहते हैं डॉक्टर के आगे एक पेशेंट को सच बोलना चाहिए, कोच के आगे भी एक एथलीट को, एक शूटर को, या कोई भी स्पोर्ट्स से जुड़ा हुआ शिष्य है उसको बिल्कुल सच बोलना चाहिए, बिकॉज होलिस्टिक प्रेपरेशन इज वेरी इंपॉर्टेंट. सर, आप किसी एथलीट से मिलाना चाहेंगे आज? नौटियाल सर, हमारे कोई पैरा एथलीट या किसी को अनम्यूट करके कोई कुछ कहना चाहता है? आपके पैराशूटिंग, हमारे पैराशूटिंग डॉक्टर पवन रोहिला कुछ बोलना चाह रहे हैं. जी, डॉक्टर पवन रोहिला हमारे कोविड वॉरियर हैं, डॉक्टर हैं. सर, कौन से हॉस्पिटल में आपने बताया? यूपी और वो तो आई थिंक दैट इज वन ऑफ द मेन हॉस्पिटल्स where you are treating COVID patients. Yes sir, please go ahead sir. We look एक basic classification का basic एक just 2 minutes में summarize सा करना चाहता हूँ, क्योंकि I think already time काफी हो गया हमारा. Classification जो एक I think medical classification parachuting का एक first step है कि आपकी eligibility जो हम check करते हैं कि either you are eligible for parachuting or not. ठीक है, तो उसमें सबसे पहले हम आपकी एलिजिबिलिटी, हम किसी भी शूटर की एलिजिबिलिटी चेक करते हैं. दैट इज नॉट डिपेंडिंग अपॉन द परसेंटेज ऑफ डिसेबिलिटी, वो डिसेबिलिटी की परसेंटेज के ऊपर डिपेंड नहीं होता. दैट इज डिपेंड ऑन द टाइप ऑफ डिसेबिलिटी, कि किस टाइप की डिसेबिलिटी है. लाइक अगर एक मैं एग्जाम्पल लेता हूँ कि अगर कोई पर्सन हियरिंग इम्पेयर्ड है एंड दैट विल बी से कि 100% इम्पेयरमेंट है, तो वो एक 100% डिसेबल्ड होगा. बट अगर मैं इन रेस्पेक्ट ऑफ पैराशूटिंग के बारे में बात करता हूँ, तो दैट विल नॉट कवर अंडर पैराशूटिंग गेट. मीन्स कि दैट विल बी नॉर्मल, दैट ही और शी कैन शूट इन द नॉर्मल शूटिंग. तो बेसिकली मेडिकल क्लासिफिकेशन में हम लोग क्या करते हैं कि डिसेबिलिटी को देखते हुए, ना कि परसेंटेज को, हम देखते हैं टाइप ऑफ डिसेबिलिटी देखते हैं. उसके बाद फिर हम लोग डिसाइड करते हैं कि आप शूटिंग के लिए एलिजिबल हैं या नॉट एलिजिबल हैं. देन फिर उसके बाद हमारे पास अलग अलग क्लासेस आती हैं, लाइक SH1A, B, and C. और जो क्लासेस हैं वो डिपेंड करता है कि हमारी मसल्स की स्ट्रेंथ कितनी है, हमारा बॉडी लेवल कितना है, हमारे ट्रंक की जो स्ट्रेंथ कितनी है. दैट ए बी एंड सी ये बेसिकली हमारा जो है सजेस्ट करता है कि हमें जो बैक सपोर्ट है, लाइक व्हील चेयर पर अगर हम बैठे कर रहे हैं तो हमारा बैक सपोर्ट कितना मिलेगा. लाइक अगर हम ए की बात करते हैं तो ए में हमें कोई बैक सपोर्ट नहीं मिलता, और ए हम उन शूटर्स को अलाउड करते हैं जिनकी बैक स्ट्रेंथ जो है वो सफिशिएंट होती है. कुछ हमारे लिए स्पेशल टेस्ट होते हैं जो कि वर्ल्ड पैराशूटिंग ने डिफाइन किए होते हैं, तो वो टेस्ट हम परफॉर्म करके देखते हैं पर्टिकुलर शूटर पे. देन हम उसके बाद जो है कैटेगराइज करते हैं कि डिपेंडिंग अपॉन हिज और हर बैक स्ट्रेंथ कि वो शूट क्लास ए में आएगा, बी में आएगा या सी में आएगा. ए में हम लोग कोई शूटिंग जो है बैक सपोर्ट अलाउड नहीं करते हैं. अगर हम क्लास बी में जाते हैं SH1B, तो बी में हमारे पास चाहे वो राइफल हो या पिस्टल हो,
ठीक है, तो बी में हम लोग क्या करते हैं कि उनकी बैक लेंथ मेजर करते हैं, बैक लेंथ के बाद अवेलेबल बैक लेंथ का हम 40% जो है बैक सपोर्ट अलाउ करते हैं, जो व्हील चेयर पे होता है या शूटिंग स्टूल हो सकता है या व्हील चेयर हो सकता है, तो उस पर हम लोग 40% अलाउ करते हैं। देन अगेन सी के लिए है, अगर सी के लिए तो उसमें और ज्यादा अगर किसी की बैक वीक होती है या मसल की स्ट्रेंथ और ज्यादा कम होती है तो उसमें हम थोड़ा सा और रेज करते हैं, वो भी एक स्टैंडर्ड नॉर्म्स है कि हमें एक्सेला के लेवल से 9 mark करके उससे 10 cm बिलो जो है उतना मैक्सिमम हम बैक लेंथ जो है वो दे सकते हैं। तो जो मेडिकल क्लासिफिकेशन है वो फर्स्ट स्टेप है पैराशूटिंग के लिए, कि अगर आप एलिजिबल हैं तो आप फिर शूटिंग के लिए फर्दर जो है अहेड करें, अदरवाइज आप एलिजिबल नहीं है तो फिर उसके लिए हमें फर्दर या दूसरा कोई भी पैरास्पोर्ट है वो देखना। थैंक यू डॉक्टर सर। एक बिफोर आई एंड द सेशन, I definitely am curious. They say that shooting is an expensive sport. Shooting is rich man's sport. क्या ये बात सही है? और अगर नहीं तो on an average कितने finances के लिए per month on an average एक athlete को जो shooting करना चाहता है उसको वैसी sponsorship funding सोचनी चाहिए? और अगर एक्सपेंसिव है तो क्या हमारे सोर्सेज ऑफ फंडिंग स्मूथ हैं शूटिंग के लिए? इस पे जरूर दादा उसके बारे में बता पाएंगे प्रॉपरली कि कितना ऑन एंड एवरेज एक्सपेंसेस आ रहा है और हमारे पास क्या सोर्सेज हैं। तो नोटियाल सर, इफ आई कैन आस्क यू दिस, एक्सपेंसिव एक्चुअली अगर हम कहें तो आज अगर प्रोफेशनल किसी भी आप उसके लिए जाएं, स्पोर्ट्स के लिए जाएं, तो यस डेफिनेटली वो जो है, पर जो मैं कहता हूं कि नेशनल लेवल पे भी अगर जो लोग पार्टिसिपेट करते हैं, और आज हमारे पास इतना ज़्यादा जो है क्लब्स हैं और क्लब्स में जो है वेपन्स हैं, क्योंकि वेपन्स की कॉस्ट है, और बाई चांस क्या है क्योंकि जैसे मैंने कहा कि हर चीज़ इम्पोर्टेड है, चाहे वो पैलेट्स हों चाहे जो है वेपन्स हों, सिर्फ एक इक्विपमेंट ऐसा है हमारा कि जो कि इक्विपमेंट हमारा यहाँ बन जाता है, और वो भी जो है राइफल के लिए जो है, जो हमारे सुभाष जी ने भी दिखाया कि जो है हम लोग जो है जो जैकेट्स वगैरह यूज करते हैं, पर राइफल और पिस्टल्स की कॉस्ट है, एक अगर एवरेज पिस्टल बोलूं मैं तो 150 यूज ऑफ एमिनेशन आल्सो सर ऑन एन एवरेज एमिनेशन जरूर तो 1.5 लाख से लेकर के 1.8-1.9 तक जो है हमारा पिस्टल आता है, और जो राइफल है वो जो है जो हम क्लब के लेवल पे लेते हैं तो वो जो है 60,000 से लेकर के, और जब हम कॉम्पिटिटिव में चले जाते हैं तो 2 lakh से लेकर के फिर वो ऊपर कोई भी लेवल बन सकता है उसका, मे बी अप टू 5। पर जो है क्योंकि क्लब्स अपने पास रख रहे हैं ये सारी चीज़ें, तो जो एक रेगुलर जो कोचिंग फी है, जैसे अगर दिल्ली जैसी जगह पे देखा जाए आप, तो लोग जो है अपनी पिस्टल देते हैं या राइफल देते हैं आपको, प्लस कोचिंग देते हैं आपको, अपनी जगह देते हैं जहाँ पे कि आप कोचिंग ले सकते हैं, तो वो तकरीबन 8-10,000 रुपए का एक जो है मंथली आपका एक्सपेंडिचर है। पर यही है कि इंटरनेशनल के लिए अगर जाना है तो ये सारा सामान आपके पास होना चाहिए, और जनरली यही होता है कि जब नेशनल हमारा नेशनल में पार्टिसिपेशन अच्छा है और बाय चांस वो अच्छा परफॉर्मेंस कर रहे हैं तो दे आर डेफिनेटली पिक्ड बाय अ फ्यू ऑफ द कंपनीज, जो कि मैं ये नहीं कहता हूँ कि वो फुली आपको देते हैं, पर इतना देते हैं कि आप अपना स्पोर्ट जो है थोड़ा सा आप उसको जो है कर सकते हैं। बाकी जो है साई का जो है रेगुलर कोचिंग कैंप्स होते हैं, ये जरूर है कि जो जितना भी हमारे इंटरनेशनल जाने से पहले हमारे को 15 डेज का प्रिपरेटरी कोचिंग कैंप मिलता है। इवन जैसे अभी अगर हमारे पैरालंपिक्स थे तो पैरालंपिक्स के लिए ऑलरेडी हमारी बातचीत चल रही थी, इंटरनेशनल एक्सपोजर के लिए भी, नेशनल में भी, तो वो जो है पूरा का पूरा जो है 5-6 months के लिए हमारे पास कोचिंग का जो है प्रोविजन रहता है। जो फिर वापस आऊंगा मैं कि डेफिनेटली एक एक्सपेंसिव अगर बोला जाए तो, क्योंकि जो एक बैट ले ले और एक बॉल ले ले और 11 लोग जो है कंट्रीब्यूट करके एक स्पोर्ट खेल सकते हैं, पर यहाँ पे जो है अकेला है तो उसको जो है अगर 1.5 lakh रुपए की पिस्टल प्लस 10,000 rupees मंथली एक्सपेंडिचर, फिर आपका कम्यूटिंग, ये तो ये हो गया कि ये एयर गन्स वगैरह का है कि आपके पास आप लोकली जो है क्लब्स में जा सकते हैं, पर अगर आप एमुनिशन जहाँ पे अगर बोलते हैं पिलेट्स यूज करते हैं तो वो तकरीबन जो है पिलेट्स जो है
और 300 रुपीज से लेकर के 600 रुपीज तक जो है 500 नंबर्स आते हैं, तो वो जो है हम डेली जो है डिपेंड करता है कि हम पहले पहले 20 करवाते हैं, फिर बाद में जो पूरे मैचेस होते हैं हमारे वो 60 शॉट्स के साथ होते हैं, साइटर के साथ तकरीबन 75-80 शॉट्स चलाते हैं हम, पर जो 0.22 का एमिनेशन जब हम करते हैं तो वो भी पूरा इम्पोर्टेड आता है, और उसके लिए आपको थोड़ा सा दूर जाना पड़ता है, तब आपका कन्वेंस होना चाहिए, आप वहाँ पे जो है जो आपका लाइसेंस होना चाहिए, और तब जो है आप वो शूटिंग कर सकते हो, तो वो थोड़ा सा, पर जो स्टार्टिंग है हमारा, ज़्यादातर हमारे इवेंट्स एयर पैरा शूटिंग में जो है वो एयर वेपन्स के हैं, तो एयर वेपन्स तो जो है मुझे ऐसा लगता है कि डेफिनेटली जिस हिसाब से इस बार अभी हम कुछ करना चाहते हैं तो उसके लिए किया जा सकता है। थैंक यू सो मच सर, एंड आई थिंक जब हम इस सेशन को अपलोड करेंगे सो दे विल बी एन अवेयरनेस एंड मोर CSR सपोर्ट फंडिंग सपोर्ट विल कम फॉरवर्ड फॉर पैरा स्पोर्ट्स, एंड आई विल एक्सप्रेस हार्टेस्ट ग्रेटिट्यूड दैट हम लोग खेल पा रहे हैं, स्पोर्ट्स अथॉरिटी का मिनिस्ट्री का बहुत बड़ा योगदान है। जाते जाते लास्ट क्वेश्चन गगन आपसे होगा, कई स्पोर्ट्स पर्सन पूछ रहे हैं चैट में कि व्हाट हाउ मच इज मेडिटेशन और योगा और मेंटल ट्रेनिंग सेशंस, हाउ मच इज दैट अ पार्ट ऑफ शूटिंग, इंटरनलाइजेशन, क्या शूटर्स बहुत क्वाइट सीरियस किस्म के लोग होते हैं? मैंने भी तुम्हें हमेशा स्माइल करते हुए देखा है, अभिनव भी बहुत कम बोलते हैं तो क्या ये बहुत ठहराव वाले लोगों का स्पोर्ट है या इसके लिए कोई खास ट्रेनिंग होती है? We need you to unmute करना पड़ेगा गगन। हेलो, We can't hear you, Sandy. Hello. I can't hear you. Sandy, can we hear Gagan? Yeah. Hello. The host has unmuted me. So, yes. So, ma'am, shooting a. स्पोर्ट जो है वो बाकी खेलों से इसलिए अलग है क्योंकि एक काफी इंटरनल अंदरूनी स्पोर्ट है। हर किसी स्पोर्ट में जो है आप अपनी एनर्जी जो है उसको आप बाहर लाके एक्सप्रेस कर सकते हैं। अगर आप बैडमिंटन देखें तो अगर आपको गुस्सा आता है तो आप स्मैश जोर से मार सकते हैं, आप अग्रेशन जब आप अपना इवेंट करते हैं तो आप अग्रेसिव होकर अपनी एनर्जी जो है वो एक्सटर्नली एक्सपेल करते हैं उसको। शूटिंग ऐसा स्पोर्ट है जिसमें हमको सारी एनर्जीज और अपनी सारी फीलिंग्स जो है अंदर अपने अंदर दबा के कंप्रेस करके रखनी चाहिए, क्योंकि जैसे ही हम स्माइल करेंगे, जैसे ही हम मेडल के बारे में सोचने लग जाएंगे तो हमारा हार्ट रेट बढ़ जाता है, हम फ्यूचर में चले जाते हैं। अभी लास्ट शॉट बाकी है लेकिन हम मेडल के बारे में सोच रहे हैं, ऑलरेडी पोडियम चढ़ गए, हमने मेडल पहन लिया है, तो ऐसे थॉट्स जो है वो हम इमेजिन नहीं कर सकते क्योंकि हमें सारी चीजों सारे इमोशंस को जो है अपने अंदर कंट्रोल करके दबा के रखना है। तो इस वजह से जो है जब हम मेडल जीत जाते हैं और फाइनल जैसे सिचुएशन से जब हम जूझते हैं तो हमें बाहर नॉर्मल होने के लिए काफी टाइम लगता है, तो इसलिए आप मेडल के इमीडिएटली बाद हमें हंसता हुआ या खेलता हुआ नहीं देखेंगे। बट शूटिंग एक 98% मेंटल स्पोर्ट है, मैं कहूँगा इट इज जस्ट 2% फिजिकल, एंड फॉर दैट मैटर ऑल स्पोर्ट्स यू कैन फिजिकली प्रिपेयर टू अ सर्टेन एक्सटेंट टू अ सर्टेन लेवल, but it is your mental ability that determines your final result. A champion always hangs in there 1 second longer than when everyone else quits. The champion जो होता है वो वहाँ पे 1 second या 2 second हमेशा बाकी लोग जब हार मान जाते हैं उससे ज़्यादा रुकता है, and that is what defines you and gets you that medal and the difference between participation and winning a medal. So having said that, and ending on a good note, I think I would like to thank you and the entire parachuting community for having me here. And मैं आज एक pledge करना चाहूँगा अपनी तरफ से parachuting के लिए कि मैं अपनी academy में, जैसे कि Nautiyal sir बता रहे थे कि equipment बड़ा expensive है, तो 5 rifle और 5 pistol brand new जो है parachuting के लिए dedicated करके रखूँगा, and Nautiyal sir और Subhash जी जिसको भी बताएंगे हम लोग उसको support करेंगे। Thank you, Gagan. That's been really, really, along with all the motivation you have also offered to assist
You are already holding coaching for para sports shooters. Thank you, Nautiyal sir. Very informative session. And thank you for being you, sir. Such a dedicated administrator, coach, human being. Subhash Rana ji, thank you so much. Thank you, ma'am. Thank you very much. Rohila, thank you for taking out this very important time from your very tiring schedule and contributing to the world of para sports. On this positive note, I once again request everybody to stay safe, stay home, wear the mask. Even in the lockdown is relaxed, then please don't go out without any reason. Keep fit mentally, emotionally, and physically. And let us meet tomorrow once again at 3 p.m. on a session on para powerlifting. We will have champions of para powerlifting. Paralympians, Pasha will be there and Rahelu sir is going to be there. And that is another new sport jiske baare mein hum kal jankari lenge. Thank you. Namaskar. Stay happy. Stay safe.